Ladies and gentlemen, welcome to the biggest celebration of beauty, style and entertainment, the Hum 22nd Lux Style Awards. Presenting an ensemble that you did not know you needed badly. Put your hands together for Faisal Kapadia, the Young Stunners and Shergill. जो भी डगर है उस पर चलूं, किस्सा हमारा किससे कहूं। हम क्यों चले नजरें उदास दिल पर नहीं घर आस पास दिल राता भरना और बेकरार रहना ये खेल ही बेकार है कुछ भी नहीं अंगार है इस आग में जले क्यों पल पल जी मरे क्यों हम क्यों चले उस राह पर जिस राह पर सब ये चले क्यों ना चले जिस पर नहीं कोई गया अब चले हैं तो रुकना ही क्यों बदलेंगे हालात अभी जो बनी अभी बात नहीं तो चलो कोई बात नहीं सीनों में जलती रहे लेकिन ये मशाल और उठे भी अगर तुझ पे कभी सवाल तो देना माल से जवाब जिंदा है वो याद तुझमें आज में आज बस देखने की बात है एक इश्क क्या है हजार इश्क लाखों से नम चुके हैं और राह देखते हैं चलो इश्क का कहा मान कर अपना सनम पहचान कर किसी ऐसे रंग रंग जाए सबसे जुदा नजर आए क्यों चले उसी राह पे क्या डरे तेरे प्यार से ख्वाब बड़े छोटी चाहते सीखे जीना सब कुछ हार के इजहार करें कैसे कुछ अशार में यादें समेटे और रखेंगे संभाल के अलग सोच अलग चुने मेरे रास्ते क्या ही चलोगे तुम आग पे Please welcome beauty, well-being and personal care head Unilever Pakistan, Asima Haq. Assalamu alaikum ladies and gentlemen. A very warm welcome to the 22nd Hum Lux Style Awards. A platform that has stood with the power of film, art, culture and style for over the years. At LSA, we believe that artists are dreamers of glory, weavers of ideas and creators of things that give us hope. उनकी कहानियाँ मौसीकी और रंग इस बात का एहसास दिलाते हैं कि पिक्चर अभी बाकी है इट इज इंडीड दिस एनर्जी दैट मेक्स एवरी पाकिस्तानी जॉयफुल एंड होपफुल टुनाइट एज वी लाइट अप दिस स्टेज एंड गैदर टू सेलिब्रेट द स्पिरिट ऑफ आर्ट्स एंड आर्टिस्टिक एक्सप्रेशन आई कैन नॉट हेल्प बट टेक अ ट्रिप डाउन मेमोरी लेन वी हैव सीन द बूम ऑफ ड्रामा इन दिस कंट्री विटनेस्ड आवर म्यूजिक थ्राइव एंड टेक द वर्ल्ड बाय स्टॉर्म mourned over the absolute demise of cinema and then celebrated its glorious rebirth. LSA's promise of a brighter Pakistan through recognition, celebration and inclusivity has mirrored Unilever's journey in this country. Our graceful legacy of acceptance
has been to include people from every part of the country, no matter how different or diverse. From the melodious Reshma Ji to Eva B, from the gorgeous Barbara Sharif to Alina Khan, and from the dynamic Deepak Parwani to Hussain Rihar, we have found a sense of community that transcends through the decades and generations, the sense of belonging in our singular love for art and entertainment. Often, it has not been easy for us to continue this tradition. जब भी पाकिस्तान पर कोई मुश्किल आई है या ऐसा वक्त आया है जहां आजमाइश आई है, हम इसके साथ मजबूती से खड़े रहे हैं. From the natural calamities to the global pandemic, from economic crisis to political unrest, we have kept our commitment to protect lives and livelihoods. कोविड के वक्त जब हमारे मुल्क को हमारी बहुत ज़्यादा ज़रूरत थी, Unilever Pakistan was one of the first companies to come forward and protect 50 million Pakistanis in this country. During the floods, we took a pledge to rebuild lost homes, one community at a time. And now, when the economic crisis in the country hits people's lives the hardest, Unilever for Pakistan, we are making a humble effort to give people right to dignity with livable independence and living wage. It is a humble journey that we've started, but it's not possible to do this on our own. Therefore, on behalf of Unilever Pakistan, I would like to request the media fraternity here, our colleagues, and also our friends from other companies to join us in this endeavor. As Unilever has stood with this nation, LSA has also not shied away from being with the country's entertainment industry. Every year, nearly thousands of people light up this beautiful stage so that there is hope for all of us to enjoy on television. Tonight, at the 22nd LSA, as we celebrate the achievements of our stars, we are also grateful to those who work tirelessly behind the stage, who make sure year after year that the stage is sturdy and the lights are bright. I would like to end by borrowing from one of the most celebrated icons of art and literature in this country, Faiz Ahmad Faiz Saab. Dil na ummeed to nahi, naakaam hi to hai, lambi hai gham ki shaam, magar shaam hi to hai. Thank you very much, ladies and gentlemen. Enjoy the evening. Presenting two of Pakistan's most loved and most sought-after actors, our very own Lux girl, Saba Qamar. Aur unke saath hain Pakistan's favorite host and the very charming Lux man, Fahad Mustafa. चलो जरा तालियां बजाएंगे सारे मिलके. अस्सलाम वालेकुम. वेलकम टू हम 22nd लक्स स्टाइल अवार्ड्स. मैं हूं फहद मुस्तफा एंड दिस इज सबा कमर. भाई आज बहुत ज्यादा इमोशनल भी हैं हम, बहुत ज्यादा एक्साइटेड भी हैं, लेकिन उससे पहले लेट्स गिव इट अप फॉर यंग स्टनर्स फैसल कपारिया, शेयर गिल फॉर दिस नॉस्टैल्जिक फिल्म. क्या बात, वी कुडंट हैव आस्क्ड फॉर अ बेटर ओपनिंग, है ना? दैट्स ट्रू. भाई एक्साइटेड बहुत ज्यादा हूं. एक्साइटमेंट तो ऑब्वियस है, आफ्टर ऑल इट्स अ लक्स स्टाइल अवार्ड्स. और इमोशनल इसलिए है क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि ये हम आखिरी बार है कि ह्यूमन जो है कोई अवार्ड शो होस्ट कर रहे होंगे. अगले साल तक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस विल टेक ओवर, हमारी जगह फहद प्रो मैक्स एंड सबा कमर 2.0 के बहुत होस्ट होंगे. इसी वजह से मैं सोच रहा था कि आज बहुत ज्यादा भरपूर फायदा उठाना चाहिए इस मौके का. अरे इमरान भी बैठे हुए हैं. कहाँ हैं? अरे वो हाय इमरान, ब्रेस योरसेल्फ्स क्योंकि आज हम किसी को नहीं छोड़ेंगे. एक्चुअली इसका मतलब ये कि हम खुद प्रोडक्शन की गाड़ियों में आए तो हम आपको कैसे छोड़ेंगे. बजट के थोड़े से मसाइल हैं, बट एनीवे टुनाइट वी सेलिब्रेट द बेस्ट इन टीवी, फिल्म, फैशन एंड म्यूजिक. एंड व्हाट अ ईयर 2022 हैज बीन. भाई ब्लॉकबस्टर मूवीज, ग्राउंड ब्रेकिंग टीवी शोज या फिर आइकॉनिक फैशन मोमेंट्स हो, हमारे म्यूजिक ने भी टॉप किया ग्लोबल चार्ट्स के ऊपर. 2022 में पाकिस्तानी एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री ने जो परफॉर्मेंस दिखाई है, अगर बाकी इंडस्ट्रीज भी फॉलो करें, there will be no looking back. Absolutely, absolutely. वैसे आज मुझे लगता है कि नासा के जो जेम्स वेब है, उनका टेलीस्कोप है, उसका रुख भी एक्सपो सेंटर की तरफ ही होगा. बिल्कुल, because if you're looking for some stargazing, this is the place to be. Give it up for our mega stars, Reema Ji. क्या बात है? And all of you, my God. भाई आप लोग हैं पाकिस्तान के सितारे, रोशन सितारे. आप लोग ट्रेंड सेटर्स हैं, आप लोग मूवर्स हैं, आप लोग शेकर्स हैं. Give it up for all of you guys. और जो अवेलेबल हैं. सभा का मतलब है कि ग्लोबली, क्योंकि सारे आर्टिस्ट बहुत ज़्यादा बिजी हैं आजकल, तो एक जगह इकट्ठा करना उनको मुश्किल हो जाता है. लेडीज एंड जेंटलमैन, पिछले 22 सालों से लक्स स्टाइल अवार्ड्स एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री की सबसे प्रेस्टीजियस शाम है.
यूं समझिए कि हमारी फैशन फिल्म और टीवी के एक्चुअली ये ओलंपिक्स हैं। हाँ, but with less sweating and lots of glamour. Absolutely. See this. वैसे फहद आपने नोट किया है, रेड कार्पेट की लुक्स का सबसे अच्छा फायदा सोशल मीडिया पब्लिकेशंस उठाते हैं, पूरे महीने का कंटेंट मिलता है। Am I right? बिल्कुल। और मैं देख रहा हूँ ख्वातीन जिस तरह से बात कर रही है, हम मेल एक्टर्स कितनी भी कोशिश कर लें आपके स्टाइल गेम को कभी भी मैच नहीं कर सकते। फहद आपका हम एक्ट्रेसेस से क्या मुकाबला? Really? आप तो पहले हर पाकिस्तानी के दिल से ऐसे कनेक्टेड है जैसे थ्रेड्स का अकाउंट इंस्टाग्राम से। भाई वाह, थैंक यू सो मच। वैसे आपने भी जो चैट जीपीटी की तरह लाजवाब परफॉर्मेंस देके तहलका मचाया है ना, उसके लिए तालियां तो होनी चाहिए। थैंक यू सो मच। अगर इस आपसी एडमिरेशन को हम रोकें, जो करने आए वो करते हैं, ज्यादा हो रहा है। हाँ ठीक है भाई, हमारे जितने भी नॉमिनीज हैं, सबसे पहले मैं आप सबको बहुत एडमायर करता हूं। आप यंग स्टनर्स को ही देख लीजिए कि कितनी छोटी उम्र में उन लोगों ने अपना पैशन ढूंढ लिया। ताली और जय यंग स्टनर्स के लिए। और एक हम है, सुबह अपना सॉक्स नहीं ढूंढ पाते। आप सभी नॉमिनीज को बेस्ट ऑफ लक। और इसके साथ साथ मैं आज की परफॉर्मेंसेस के लिए बहुत एक्साइटेड हूँ। टुनाइट वी हैव एन इनक्रेडिबल लाइनअप ऑफ मेगा स्टार्स, चाहत फतेह अली खान के अलावा पाकिस्तान के सबसे सुपरस्टार्स, फेमस, इन डिमांड यहाँ स्टेज पे आज अपना जलवा बिखेरेंगे। बट चाहत साहब, वी लेट यू इन नेक्स्ट ईयर इंशाल्लाह, कोशिश करें, घबराने की बात नहीं है। तो आप अपनी और अपने मोबाइल की मेमोरी में स्पेस बना लीजिए, क्योंकि आज आप एक भी पल मिस नहीं करना चाहेंगे। और रही बात हमारी, तो हम यहाँ बस कुछ हंसी मजाक की बातें करने के लिए आए, सो करके चले जाएंगे। और उम्मीद करते हैं कि आप ये नोटिस नहीं करेंगे कि हमने दोनों पांव में अलग जूते पहने हैं। और हम आपको बस यही बताना चाहते हैं कि अगले दो घंटे आप इतना एंटरटेन होंगे कि आप अपनी सारी परेशानियां भूल जाएंगे। जिस तरह हर सक्सेसफुल एक्टर के पीछे एक डायरेक्टर का हाथ होता है, उसी तरह हर सक्सेसफुल होस्ट के पीछे एक क्यू कार्ड टीम होती है जो होप करती है कि वी डोंट मेस अप। दैट्स राइट। और आज की शाम ग्रेटिट्यूड की शाम है, सो वी वुड लाइक टू थैंक ऑल आवर टीम मेंबर्स हु मेक आवर जॉब लुक इजी एंड वर्क लाइक अ फैमिली। Absolutely. Thank you. Okay. अगर हमारी पूरी ये जो इंडस्ट्री है, एक फ्रेटर्निटी है, एक फैमिली है, तो Lux Style Awards is actually like a home to this family. और इसी वजह से जब इस फैमिली से कोई रुखसत हो जाता है तो हम उन्हें भूल नहीं जाते, अपनी खुशियों में, अपनी कामयाबियों में याद रखते हैं। जहाँ हम आज खड़े हैं वहाँ कल कोई और था, और आने वाले कल में कोई और हो। और जो खूबसूरत लेगेसी हमसे बिछड़ने वाले छोड़ गए हैं, We at LSA make sure it's not forgotten. It's time we pay tribute to all the unforgettable members of our fraternity who left us in the last year. Let's have a look at this package. बोसा दो कि हमें तितलियों के जुगनुओं के देश जाना है, हमें रंगों के जुगनू रोशनी की तितलियां आवाज देती हैं। नैयर नूर जी के गीत के ये अल्फाज हमेशा सुनते आए हैं, लेकिन आज महसूस भी हुए हैं। ट्रू दैट। और एक खूबसूरत बात यह है कि हमारे लेजेंड्स ने जो म्यूजिक लेगेसी क्रिएट की है, उसे पाकिस्तान के करंट जनरेशन ऑफ म्यूजिशियंस पूरी दुनिया में फैला रहे हैं। Absolutely, Grammy Awards हो या फिर Global Spin Series हो, Times Square हो, Oscar Parties या Coachella, इन सब ने ट्रेंड किया पाकिस्तानी म्यूजिक ने। बिल्कुल, it's time to felicitate the achievers of the music category. या उससे पहले, लेकिन जहां फहद हमारी म्यूजिक इंडस्ट्री की अचीवमेंट पर ट्रूली रॉकिंग, वहां दुनिया मौसीकी के साथ एक ट्रेजेडी भी हुई है। नहीं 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 हाँ हाँ नहीं नहीं Trust let's have 3 seconds silence for the remake of
पसूरी. One, two, three. Okay, and now let's get the ball rolling. Our first award of the evening is the most stylish musician of the year, Critics' Choice. बिल्कुल, जो उस आर्टिस्ट को ऑनर करेगा जिसका सुर और स्टाइल गेम दोनों ऑन स्पॉट है. एंड टू डू दी ऑनर्स, प्लीज वेलकम द नोबी अंसारी एंड वेरी स्टाइलिश अनुशे अशरफ. Hello, Nomi. Hello, Anushe. Hi. Assalamualaikum. Oh, Anushe, you look lovely. They're stylish too, Fahad. I know you're looking good, but more than stylish. More stylish than me? Wow. So we're here to present the award. Keh do, Anushe, keh do. It's okay. We're here to present the award for the most stylish musician of the year. Of the year. This is going to be the Critics' Choice. And the nominees are? Most stylish musician of the year. Critics' Choice, and the nominees are Aima Beg, Misha Shafi, Risham Fez Bhutta, Taha Ji, Talha Yunus. So the most stylish musician of the year, Misha Shafi. Oh, I knew it. I congratulate everyone who's here, who's been nominated, and I especially congratulate Misha. Thank you, Nomi. Thank you, Anushe. हमारी next category एक ऐसे गाने को celebrate करेगी जिसने search algorithms को भी थका दिया. Absolutely. मेरा challenge है, ऐसा मुमकिन ही नहीं है कि आपकी search history में ये गाना ना हो. The award is for most streamed song of the year, viewers' choice. Absolutely, and to do the honors, please welcome the music maestro Naveed Naushad and the melodious Risham Fez Bhutta. Hello, hello, assalamualaikum. Waalaikum assalam. Hello, everyone. Hello, everyone. You look lovely. Thank you so much. So do you, gorgeous. Thank you. मैं यही सुनना चाह रहा था, इसीलिए मैंने कहा. ना आपने सुन लिया. Thank you so much. Just ignore me. Since you're here, वैसे तो लोग आपसे पता तो करना चाहते हैं कि कौन जीता है. But just a few lines अगर आप कुछ हमें सुना सकें, because everybody कौन चाहता है कि ऋषम आपको कुछ सुना. Come on. जरूर. चिट्टा रंग पया कुंड विचों डुलता. क्या बात. सस सोरिया दा मान पया टुटता. गोरी विचों विचों हसे गल दिल दीना दसे नवे चावा दिया कांच खुमारिया. क्या बात है. थैंक यू. क्या बात. थैंक यू. सो द अवार्ड फॉर द मोस्ट स्ट्रीम सॉन्ग ऑफ द ईयर, व्यूअर्स चॉइस. एब्सोल्युटली यस. एंड आई एम सो एक्साइटेड. लेट्स सी द नॉमिनीज. मोस्ट स्ट्रीम सॉन्ग ऑफ द ईयर, Viewer's Choice, and the nominees are Irade by Abdul Hanan, Mehram by Asfar Hussain and Aruj Aftab, Pasuri by Ali Sethi and Cher Gill, Phir Milenge by Faisal Kapadia and Young Stunners, Ye Dunya by Talha Anjum, Faris Shafi and Karakaram. Chahat Fateh Ali Khan. No, sorry. And the award goes to the very, very, very most deserved Pasuri, Ali Sethi and Cher Gill. Congratulations. Cher Gill, Ali Sethi, and above all, Pakistan people. Hi, everybody. I just want to thank God for sending all the right people in my life, and I'm just so super, super grateful. Thank you. Congratulations. Thank you, both of you. God bless you. Thank you. बहुत-बहुत शुक्रिया आपका. जी सबा. हमारा अगला अवार्ड उस एक्सेप्शनल टैलेंट का है जो एक अच्छे गाने को एक सुपरहिट गाना बना देता है. और जो हमारे नॉमिनेटेड म्यूजिक प्रोड्यूसर्स हैं
उन्होंने अपने गानों को कल्ट क्लासेस बना दिया. टू ऑनर द म्यूजिक प्रोड्यूसर ऑफ द ईयर क्रिटिक्स चॉइस प्लीज वेलकम द लेजेंडरी म्यूजिकल जीनियस बिलाल मकसूद एंड द वेरी ट्रेंडी म्यूजिक सेंसेशन आयमा बे. बिलाल अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? ठीक है? बिल्कुल ठीक है, आप कैसे हैं? मैं आपकी आवाज सुनना चाह रहा था. कौन सुनना चाह रहा था बिलाल की आवाज? वैसे बिलाल, लोग सिर्फ शहजाद रॉय के बारे में बात करते हैं कि वो जो है जवान ही जवान रह रहे हैं. आप भी अगर गौर करें हम आप पर, तो कुछ ऐसा ही मामला है. सो क्या है ये सीक्रेट, क्या है इतना हसीन दिखने का? बस कुछ ऐसा है, लग रहा है आपको भी हम कुछ खाने का ख्याल रखना है, कुछ एक्सरसाइज करनी है. अच्छा, सीरियस हो गए ना इस बात पे? थोड़ा बहुत जरूरी है. अच्छा भाई, थैंक यू सो मच गाइस फॉर कमिंग हियर. हम जो इस कैटेगरी के बारे में बात कर रहे हैं, जरा उसकी तरफ बढ़ते हैं. नॉमिनेशंस देखते हैं, लेट्स हैव अ लुक एट द नॉमिनेशंस. म्यूजिक प्रोड्यूसर ऑफ द ईयर क्रिटिक्स चॉइस एंड द नॉमिनीज आर अब्दुल्ला सिद्दीकी एंड जुल्फी टू झूम, अब्दुल्ला सिद्दीकी एंड जुल्फी पसूरी, अब्दुल्ला सिद्दीकी जुल्फी अरसलान हसन एंड शेरी खटक कनायारी. जुल्फी एंड अब्दुल्ला सिद्दीकी फिर मिलेंगे. जैन एंड जुल्फी ठगियां. अगेन इट्स टफ, वेरी टफ, वेरी टफ, वेरी टफ. इट इज बिलाल भाई, इट इज म्यूजिक प्रोड्यूसर ऑफ द ईयर क्रिटिक्स चॉइस Abdullah Siddiqui and Zulfi for Pasoori. Yeah, this is so nice. I just want to first of all acknowledge Zulfi. I don't think he's here with us today, but you know, he spearheaded this whole incredible journey of Coke Studio, and he's kind of just created this phenomenon that everybody's had such a mind-blowing reaction to, and that's incredible. I want to acknowledge Ali Sethi and Shay Gill. Shay's right there. You know, the song would be nothing without them. Thank you so much, and thank you to everyone who voted. Thank you. Congratulations. And now, we'll honor that song, which has topped the music charts and audiences' hearts. The category is Song of the Year, Viewer's Choice. And the nominations are Jay. Song of the Year, Viewer's Choice. And the nominees are Habibi by Asim Azhar, Kahani Suno by Kefi Khalil, Pasoori by Ali Sethi and Shay Gill, Saaz by Auj, To Jhoom by Aapta Parveen and Nasibo Lal. Let's find out the winners. Let's find out. I think I have a feeling I know. You know? Oh, of course. And the song of the year, Weird Choice, goes to Kahani Suno by Kefi Khalil. इससे पहले कि ये भाग जाएं, मैं इनको हाथ से पकड़ के लाना चाहता हूं. Why I'm getting this feeling is about to cry. Yeah, JJ. क्या बात? क्या बात? Don't cry. Please don't cry. Thank you so much. और ये award उनके लिए है जो मुझे सुनते हैं, मुझे support किया है, जिन्होंने मेरे फैंस, मेरी फैमिली, मेरे दोस्त सुनिए, 1000 दफा तो ये गाना मैंने सुना है. थैंक यू, आपके लिए भी है फिर. क्योंकि मुझे भी प्यार हुआ है. आधा बरसे कैफी, इससे पहले कि मैं गाना शुरू कर दूं, हम सबको हुआ है, मैं अकेले नहीं हूं. आप ही गाएं ये वाला गाना. नहीं मुश्किल वहां, जरा देखो यहां, तेरी आंखों में बसता है मेरा जहां. कभी सुन तो जरा जो मैं कह ना सका, मेरी दुनिया तुम ही हो, तुम ही आसरा.
थैंक यू सो मच बिलाल, थैंक यू सो मच आयमा. अच्छा भाई, अब हम जिनके बारे में बात कर रहे हैं, ये वो मेलोडियस इंसान है जिसका कॉन्सर्ट अटेंड करने के लिए फैंस को ना सिर्फ फ्यूल प्राइसेस रोक सकती हैं बल्कि इन्फ्लेशन भी नहीं रोक पाती उनको. ये एक जेन्युइन बात है. द कैटेगरी इज सिंगर ऑफ द ईयर व्यूअर्स चॉइस. टू प्रेजेंट दिस अवार्ड प्लीज वेलकम फैसल कबाडिया. और उनके साथ होंगी लक्स गर्ल मायाली. हेलो माया, कैसी हैं? हेलो, अस्सलाम वालेकुम एवरीवन. आज मैं स्टेज पे दो दो लक्स गर्ल्स के साथ खड़ा हुआ हूँ. बट माया जी, आप यहाँ पर हैं और आप इतनी खूबसूरत लग रही हैं, लाखों लड़कियाँ आप जैसी दिखना चाहती हैं, आप लक्स गर्ल भी हैं, कुछ कहना चाहेंगी पाकिस्तान की लड़कियों को जो आपको इतना एडमायर करते हैं? मुझे लगता है कि हर लड़की हर औरत बहुत खूबसूरत है. बेशक. सो लेट्स हैव अ लुक एट द नॉमिनीज. यस प्लीज. आइए. Singer of the year, viewers choice, and the nominees are Abda Parveen for Tu Jhoom, Ali Sethi for Pasuri, Asfar Hussain for Mehram, Asim Azhar for Habibi, Kefi Khalil for Kanayari. Wow. No, please, you announce. Ali Sethi, Pasuri. Assalamu alaikum, everyone. Thank you so much on behalf of Ali. Ali is in New York, but he wanted me to say, he wanted to thank the committee and the voters. He said it's very gratifying when a song like Pasuri or any Pakistani song does well on the global stage. But what he really wanted me to say was that this is just the beginning for Pakistani music on the global stage. So thank you very, very much. Absolutely. Congratulations and thank you, Faisal and Maya. Awards of suspense ne kafi dil dehla diya hai. Ab dil behlane ki bari hai. Aapne suna hoga ki jab koi husn pe fida hota hai, to sab bhool jata hai. Aur jab koi ishq mein dooba hota hai, to na tan ki khabar hoti hai, na sajan ki khabar hoti hai. Get ready for a very soulful musical treat. We adore him as a rock star, लेकिन आज एक कुछ different avatar. और उनके साथ है एक rising star. Presenting Ali Zafar and Mami Asha Jafar. Let the magic unfold. I'm not afraid to die.
सजण दी खबर लवे कौन ना मैं खाकी ना मैं आतिश ना पानी ना पान ना मैं खाकी ना मैं आतिश ना पानी ना पान वे बुले आसाया वे घुट घुट रोया वे बुले आसाया वे घुट घुट ना यार दुखाया कर ना झूठे वादे की ताकत ना झूठिया कसमा खाया कर Time nominee at the Lux Style Awards, the gorgeous Dure Fisher. Assalamu alaikum everyone. What a magical performance by Mamia Jafar and Ali Zafar. Wow. Ladies and gentlemen, as you all know, this is the first time I am hosting Lux Style Awards. And as excited as I am, inko mere saath ek to co-host dena chahiye tha na. I mean, can somebody from the audience please co-host with me? Somebody maybe who's much more experienced, somebody who has hosted Lux Style Awards before, and maybe can match up to my comic timing. Bhat Saab, host karne mere saath, please.
Assalamu alaikum Dure, how are you? I'm good, big fan. आपको इतना खूबसूरत इतने टैलेंटेड लोगों में से सिर्फ मैं ही मिला हूँ. ताबिश कहाँ हैं? डेट्स नहीं थी. यासिर? एक्चुअली इस दफा कोई कंट्रोवर्सी नहीं चाहिए. वासु चौधरी? राइटर्स को तो हम नॉमिनेट ही नहीं करते. नदीम बेग ये जोक समझेगा. आ जाए ना. चलें अगर आप कहते हैं तो. अरे ये कहाँ से आए? एक मिनट व्हाट्सएप व्हाट्सएप जी. Listen, no body shaming, no controversy, and follow the script, please, okay? तो मुझे आप गिटके पढ़ाने के लिए मां बुला रही हैं? मतलब hosting नहीं आपने करवानी? अच्छा आ जाएं, edit पे manage कर लेंगे, okay ना? चलिए जी, आइए एक दफा अहमद अली भट्ट के लिए तालियां. दुरे आप बहुत प्यारी लग रही हैं और माशाल्लाह माशाल्लाह, you are killing it tonight. I wish I can say the same, but sir, but आते साथ ही जुगत. आप भी अच्छा फैशन फॉलो करने लगे हैं थोड़ा. जी असल में बट कभी फैशन फॉलो नहीं करता, लेकिन फैशन बट को जरूर फॉलो करता है. I hope you can follow the script this time. दूसरी जुगत. Of course, मैंने तो लक्स 16वां साल है ये मेरा होस्ट करते हुए. मैंने तो इतनी दफ़ा लक्स माशाल्लाह होस्ट कर लिया है और इनको हमेशा कहा है कि जी इस दफ़ा आप लक्स का नाम चेंज करके बट स्टाइल अवार्ड्स रख दें, मगर ये मानते नहीं हैं. अच्छा तो फिर हुआ क्यों नहीं? वो असल में इसलिए नहीं हुआ क्योंकि पाकिस्तान में हर चीज़ की तरह इस पर भी कमेटी बिठानी थी उन्होंने. कोई चेयरपर्सन नहीं मिला हमें. आप बनेंगी चेयरपर्सन? नहीं थैंक यू. इसलिए ये कमेटी नहीं बन पाई. I hope ye committee ban jaye bat saab. Filhal let's get back to the awards. Ladies and gentlemen, our second category is fashion. Like our music industry, आपको तो पता है जिसने अन्नी पा दी है पूरी दुनिया में, उसी तरह हमारी फैशन इंडस्ट्री भी पीछे नहीं है. आप बात करें नबीला की जिसने इंटरनेशनल फिल्म अवार्ड्स के साथ कलेबोरेशन की, या वो रास्ता की शर्ट जो जस्टिन बीवर ने भी हाल ही में पहनी. Our fashion is a force to be reckoned with. आपको पता है हम सब नॉमिनीज को बेस्ट ऑफ लक्स कहते हैं. बेस्ट ऑफ लक. लक होगा तो लक्स लगेगा ना. खवातीनो हजरात, पहला अवार्ड है इमर्जिंग टैलेंट इन फैशन, जो ऑफ कोर्स मैं डिजर्व करता था, लेकिन मैंने अपने आप को खुद ही ऑप्ट आउट कर दिया. मैंने कहा बाकियों को भी चांस मिलना चाहिए. हाउ थॉटफुल ऑफ यू. Let's have a look at some of the most promising debutants in the field of fashion this year. And to present this award, please put your hands together for the beautiful Fauzia and the very handsome Asfar Rahman. Good evening, ladies and gentlemen. Assalamu alaikum. वालेकुम अस्सलाम. आप दोनों बहुत प्यारे लग रहे हैं. Thanks. आज हैरानगी की बात, आप टाइम पे आ गए. जी बस देख लें, बस देख लें. देखिए चीजें बदल जाती हैं वक्त के साथ. वाह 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 क्या बात जी. सो लेडीज एंड जेंटलमैन, टुडे वी आर प्रेजेंटिंग द अवार्ड फॉर द बेस्ट इमर्जिंग टैलेंट इन फैशन एंड द नॉमिनेशंस आर इमर्जिंग टैलेंट इन फैशन एंड द नॉमिनीज आर अबीर असद, आयशा कामरान, मलीना मंसूर, मामिया शाह जफर, सुबान ओमेज. एंड द विनर इज अबीर असद. कांग्रेचुलेशन अबीर. Abir, would you like to say a few words, please? Assalamu alaikum. Big, big night for me, actually. Thanks to the Almighty. He has always been really kind, alhamdulillah. And this is for my parents, one who has left me 15 years ago, but is the closest to me more than anybody else. That was my mother. And my father, who stood by me all my life. That guy never doubted me, even for a second. Trust me, girls need fathers like that. Thank you very much for giving me a wonderful night. Have a great night, everybody. Thank you. Congratulations. तो अगला अवार्ड है उस टैलेंट के लिए जिसकी हर अदा एक फैशन स्टेटमेंट बन जाती है. जी आज की मिसाल ही ले लीजिए कि हर बंदा हमारे रेड कार्पेट पे लेट आया और एक ही बहाना उसके पास था, आई एम फैशनेबली लेट डार्लिंग.
We're talking about Fashion Model of the Year. The faces that make haute couture even hotter. And to present this award, ladies and gentlemen, please welcome ek aisa shakhs jo camera uthata hai to duniya khoobsurat nazar aati hai aur ek aisi khatoon jo andar se bhi utni khoobsurat hai jitni bahar se, Vaneeza Ahmed and Tapu Javeri. Assalamu alaikum Karachi. Wa alaikum assalam Karachi. It's always good to be back home. Lekin aaj kya hua hai? मैंने सोचा था कराची की एनर्जी इतनी वाइब्रेंट. व्हाट्स हैपनिंग पीपल, वेक अप. हेलो कराची. मैं तो कुछ नहीं बोल सकता, ये बोलेगी. सो वी आर हियर फॉर द नॉमिनीज फॉर द बेस्ट मॉडल अवार्ड एंड द नॉमिनीज आर फैशन मॉडल ऑफ द ईयर मेल फीमेल एंड द नॉमिनीज आर अबीर असद, फातमा हसन, महा ताहिरानी, सचल अफसल, सुबान उमेज. एनी गेसेस गाइस? आई थिंक यू ऑल आर वेरी एक्साइटेड राइट नाउ. दोबारा बोलो, आवाज नहीं आ रही. एंड द फैशन मॉडल ऑफ द ईयर क्रिटिक्स चॉइस अवार्ड गोज टू महा ताहिरानी. Thank you so much. Thank you, Lux. Thank you, Tabish Khoja, my mentor. Thank you, Faisal Kapadia. And thank you to both of my parents, my mom and my dad. Because unhone mujhe hamesha khwab dekhne diye. To all the girls that can dream. So, chale, hamara agla award hai us artist ke liye jinhe main to magicians manti hu. They freeze movements of fashion to perfection. जी हाँ, इनका काम देख के मैं भी कभी कभार ख्वाहिश करता हूँ कि काश मैं भी मॉडल होता. और मैं सोचती हूँ कुछ ख्वाब टूटी जाए तो अच्छा होता है. एक और जुगत. It's time we shine spotlight on the best fashion photographer of the year. Fashion photographer, videographer of the year, and the nominees are Alina Naqvi, Asad Bin Javed, HM Studio, MHM, OKB Films. To become a photographer or even a videographer in this day and age is really tough. So if they've made it against the white noise, they've done an amazing job. And the fashion photographer, videographer of the year, Critics' Choice goes to... Actually very exciting because bahut der ke baad there's a girl. Yeah. Whoa! Made her mark. Alina Naqvi. Main samjhi aap model hain. Little did I know you're a photographer. Congratulations. This is really unnerving. I chose a camera behind the camera career for a reason. I firstly can't believe I'm the first woman to win this award in this category. And to young girls, please be very loud. Be as loud as you can. Make yourself, do not ever make yourself small for anybody. Be fearless, be relentless, because there'll come a day where you are wearing a fancy dress and you cannot breathe and you win an award. So thank you everybody. Thank you, Lux. Ladies and gentlemen, moving on, hamari agli category hai fashion hair and makeup artist of the year. Inki wajah se set pe khoobsurti hoti hai. Sahi kaha aapne. Hamari agli do presenters jo hain, main hairan hu ki in dono ko ikattha karke abhi tak kisi ne film kyun nahi banayi, kyunki wo film sirf Wajahat Rauf bana sakta hai jo abhi yahan se left se ja raha hai, aur is film ka naam sirf ek hi hoga, Qatil Haseena. Please welcome Sunita Marshall and Nadia Hussain. क्या बात है, आज वाकई ही दो कातिल हसीनाएं.
अस्सलाम वालेकुम. अस्सलाम वालेकुम. थैंक यू वेरी मच. और हमारे जो हीरो होंगे वो अनडाउटेडली होंगे अहमद अली बट. फाद मुस्तफा सड़ो. सो कैटेगरी के लिहाज से आज हम लोग प्रेजेंट करने जा रहे हैं हेयर एंड मेकअप की कैटेगरी. एंड आई ट्रूली ट्रूली बिलीव दैट हेयर एंड मेकअप आर्टिस्ट आर कंप्लीट मैजिशियंस. सो लेट्स चेक द नॉमिनीज. Fashion, hair and makeup artist of the year. And the nominees are Arshad Khan, Kasim Liaqat, Mohammed Salman at Nabila's, Chanel Pervez, Sunil Nawab. Okay, competition bahut tough hai. Oh my God. Critics' Choice Award for Fashion, Hair and Makeup Artist of the Year is Sunil Nawab. Good evening, everyone. Thank you so much. It's my third Lux. Thank you, everyone. दुरे, आपको पता है कि होस्टिंग करना बहुत मुश्किल है. मुझे लक्स ने मना किया और मैंने बड़ी मुश्किल से अपने आप को रोका हुआ है. वो वेरी नाइस जैकेट. स्टे पुट. डोंट वांट एनी कंट्रोवर्सी दिस टाइम. आई लव यू लक्स. लेडीज एंड जेंटलमैन, इट्स टाइम टू सेलिब्रेट द फैशन सुपर हीरोज. इस बात पे जूरी गौर कर रही है कि इनका केप कैसा होगा. आई मीन दे वर्क मिरेकल्स विद देयर आउटफिट्स. जी, मूड बोर्ड हो या मूड स्विंग, ये सब मैनेज कर लेते हैं सिवाय पाकिस्तान की इकॉनमी के. It's time we shine the spotlight to the fashion stylist of the year. जी खवातीन हज़रात, अपना दिल थाम के रखिए क्योंकि जब ये स्टेज पे आती हैं तो आपको लगता है कि जैसे सूरज की किरण आ रही हो और उसके साथ एक पावर हाउस जो कि वाकई फैशन इंडस्ट्री का अमिताभ बच्चन है. प्लीज वेलकम द मजेस्टिक अली ज़ीशान एंड किरण मुरे. We are here for Stylist of the Year Award. Should we look at the nominations? Fashion Stylist of the Year. And the nominees are Afsa Farooq, Mehak Saeed, Tabish Khoja, Yasir Dar, Zara Sarfaraz. I think this guy is behind 60% of the audience when it comes to styling. Tabish Khoja, our very own. This is very close to my heart. I started this journey with Nabila 12 years ago. First of all, thank you Allah. My mother, who has always supported me, I think she has done. I get very emotional when I talk about her. But the other mother is Nabila, who nurtured me, who gave me the wings to fly, and who gave me the opportunity to be here. And apart from that, thank you, Lux, and love you all. Thank you. Congratulations, guys. Our next category is Fashion Forward Brand of the Year. अरे वाह, ये वो ब्रांड है जो मेरी पर्सनैलिटी के साथ रेजोनेट करता है. वो कैसे? इट्स क्रिएटिव, इट्स इनोवेटिव, एजी एंड ट्रेंडी. टोल्ड यू टू स्टिक टू द स्क्रिप्ट, व्हाट्स अप? जब मेरी तारीफ होती है आप दुर से फिशां क्यों बन जाती हैं? दो साल पुराना जोक हो गया व्हाट्स अप, बस कर दें. एनीवेज, लेट्स डू द ऑनर्स. प्लीज वेलकम पाकिस्तानी फैशन इंडस्ट्री के दो स्टॉलवर्ट्स, द वेरी आइकॉनिक फीफी हारून एंड दीपक परवानी. This is Fifi Haroon and this is Deepak Parwani. Deepak Parwani. अच्छा, मैं और दीपक पीछे बात कर रहे थे कि आज इतनी अच्छी फीलिंग हो रही है कि सारी फ्रटर्निटी फिल्म की, टीवी की, फैशन की, म्यूजिक की, आप सब आज यहाँ आए हैं एंड वी आर कंग्रेचुलेटिंग ईच अदर. इट इज सच अ मार्वेलस मोमेंट. इंडीड. सो हियर वी आर presenting the Fashion Forward Award and the nominees are Fashion Forward Brand of the Year
And the nominees are Hussein Rehar, Thadi, Sanya Maskatya, Suffused by Sana Yasir, Zainab Salman. So the Fashion Forward Brand of the Year, Critics' Choice, goes to, from the dynamic Deepak Kurvani to the dynamic Hussein Rehar. Thank you, Lux. I'm super, super overwhelmed. Like, literally, I can't even say a word right now. Super overwhelmed. And this is a third in a row. And I'm so, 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 so excited to be here. And thank you, Lux. Thank you, all the jury members. Thank you. So it's time for one of the most anticipated performances of the evening. जी लेडीज एंड जेंटलमैन, वी आर अबाउट टू एंटर अ रियल्म ऑफ ब्यूटी म्यूजिक एंड नॉस्टैल्जिया. और आज हम जिस आर्टिस्ट को ट्रिब्यूट पेश करने जा रहे हैं, उन्होंने रियल और रियल लाइफ दोनों में बुलंदी को छुआ है. हर जर्नी इज एन एग्जांपल ऑफ रीइन्वेंशन ओवर द डिकेड्स. जिस तरह से उन्होंने ग्रेसफुली बहुत से चैलेंजेस को एम्ब्रेस किया है, दैट इज ट्रूली ट्रूली कमेंडेबल. जब उन्होंने कहा कि मुझे चांद चाहिए, तो मैंने पाकिस्तानी गवर्नमेंट को कहा, खुदा के वास्ते उनते चांद का प्रोग्राम शुरू कर दियो. हैं जानते हूं, जानते. As an actress, we all look up to her as an inspiration. She represents grace, beauty, and the power of femininity. Ladies and gentlemen, always love me, Gum, the one and only. चांद सा रोशन चेहरा, करियर उतना ही सुनहरा. पाकिस्तान सिनेमा की दिल की धड़कन, The Golden Girl, रीमा खान. Legendary actress, a compassionate wife, and a loving mother. Reema is an example that yes, women can have it all. Lahore mein paida hone wali phenomenally talented star jisne bahut hi choti umar mein ek tootti bikharti film industry ko sambhala. Reema Khan 90s mein kisi bhi film ki success ki zamanat mani jati. Bulandi se Love mein Gum tak apne illustrious career mein takriban 200 filmon mein kaam kiya. सिल्वर स्क्रीन हो या टीवी ड्रामा हो, डायरेक्शन हो या होस्टिंग, फॉर्मेट्स बदलते गए, लेकिन रीमा की एक्सेलेंस रिमेन्स अनमैच्ड. अपने वक्त की पहली एक्ट्रेस जो एक कॉलमिस्ट बनी और वुमेन एम्पावरमेंट समेत कई सोशल इश्यूज पे आवाज भी उठाई. शी इज अमंग द फर्स्ट फिल्म स्टार्स हु गॉट द अटेंशन ऑफ फेमस फैशन लेबल्स ऑफ पाकिस्तान. 2011 की SAARC कॉन्फ्रेंस में रीमा खान ने पूरे साउथ एशिया में कल्चरल कोऑपरेशन बढ़ाने पर जोर दिया. और यही वजह है कि इस सेंसेशनल एक्ट्रेस की फैन फॉलोइंग इज बियॉन्ड बॉर्डर्स. रीमा को कई निगार अवार्ड्स, लक्स स्टाइल अवार्ड्स और हम अवार्ड्स के साथ साथ USA में अमेरिकाज अब्रॉड मीडिया अवार्ड से नवाजा गया. और 2019 में उन्हें प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस से ऑनर किया गया. As the goodwill ambassador to several social causes, Reema is always ready to spread positivity. Reema ki journey khud etmadi, hard work aur khoobsurti ke bila khauf izhar ki kahani hai. Aur yahi wajah hai ki Lux aur Reema ka rishta bahut gehra hai. Reema first Lux Style Awards ki host thi aur pichle 22 saal se khawateen ko celebrate karne ke is mission mein लक्स के हम कदम हैं. रीमा खान के स्प्लेंडेड करियर और एम्पावरमेंट के इस सफर को एक्नॉलेज करते हुए लक्स गोल्डन गर्ल ऑफ पाकिस्तानी फिल्म को यूनिलीवर चेयरमैन्स लाइफटाइम अचीवमेंट अवार्ड से ऑनर करता है.
Together for the chairman and CEO Unilever Pakistan, Mr. Arun Paracha, along with President Hum Network, Ms. Sultana Siddiqui. Thank you, Lux, for this honor and giving me this esteemed award. It is so gratifying to be acknowledged for the hard work that someone does. I am grateful to everyone who is part of my journey. Of course, my family, my friends, my fans, everyone. Lux is a very well-known beauty brand, sir. I'm associated with this brand for the last 22 years. And yahan main ye zaroor kehna chahungi. The positive campaigns through their platform really add more beauty in every part of my life. Khoobsurti sirf woh nahi jo zahiri taur par nazar aati hai. Most importantly, true beauty shines from inside too. In word, beauty lasts for lifetime. Kya baat? Main ye kehkar apni baat ko khatam karungi ki tu apni khoobiyan dhoond, khamiyan nikalne ke liye log hai na. Are. अगर रखना है कदम तो आगे रख, पीछे खींचने के लिए लोग हैं ना. देखना है तो ऊंचा देख, नीचा दिखाने के लिए लोग हैं ना. तू अपने अंदर जुनून की चिंगारी भड़का, जलने के लिए लोग हैं ना. तू अपनी अलग पहचान बना, भीड़ में चलने के लिए लोग हैं ना. तो कुछ करके दिखा दुनिया को, तालियां बजाने के लिए लोग हैं ना. थैंक यू सो मच.
much, Lux and Aham TV, for giving me this honor and this respect. Thank you so much. Please welcome once again the debonair Fahad Mustafa, along with the supremely talented Ahmed Ali Bhatt. What's up? I like the way you walk. बहुत प्यारा चलते हैं आप. जी जनाब. खादिन हजरात, अब हम अगले सेगमेंट की तरफ बढ़ रहे हैं और फहद मुस्तफा की सांसें तेज हो रही हैं क्योंकि ये फिल्म सेगमेंट करीब आने वाला है. दोस्त, सांसें उनकी तेज होती हैं जो सिलेक्ट होके आते हैं. जो इलेक्ट होके आते हैं वो डरते नहीं. और जो रिजेक्ट होके आते हैं? मैं बदतमीजी नहीं करूंगा सर. नहीं नहीं, आपके में मैं कैसे बदतमीजी कर सकता हूँ. 3 मिलियन फॉलोअर्स हैं आपके. उसके बाद पाकिस्तान का सबसे बड़ा गेम शो है, वन ऑफ द बिगेस्ट होस्ट ऑफ पाकिस्तान आप हैं. वोट बैंक का आपको नहीं पता होगा तो और क्या उनको पता होगा? मैं बताता हूँ कि इनको पता होगा. आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है. फॉलोअर्स बढ़ाने के लिए अगर आपने क्रैश कोर्स करना है तो हानिया आमिर को आप फॉलो करें. हानिया. But right now, it's time to acknowledge for some best dramas of 2022. जी, अब वक्त आ गया है देखने के लिए कि हमारी ज्यूरी के ताल्लुकात किससे सबसे अच्छे थे. नहीं नहीं नहीं, इनका मतलब ये है कि किसके टैलेंट ने ज्यूरी के दिल से अच्छे ताल्लुकात बना लिए. बुरा कवर मारते साथ ही आगे बढ़ते हैं. बेस्ट इमर्जिंग टैलेंट टीवी क्रिटिक्स चॉइस. और जनाब, इसके लिए हम बुलाने जा रहे हैं. प्लीज वेलकम टू वेरी टैलेंटेड एक्टर्स उसामा खान एंड सहर खान. अस्सलाम वालेकुम. आप बहुत अच्छे लग रहे हैं. मैंने कहा आपको इनसे पहले मिला. थैंक यू सो मच. और क्या मैं ये बट साहब आप दोनों? लेकिन हमने तो आप लोगों को कहा ही नहीं ऐसा. नहीं, मैंने कहा आप कह रहे हैं सबको तो. अच्छा ठीक है. बट यू गाइस एक्चुअली लुक वेरी गुड माशाल्लाह. Let's have a look at the nominees. Best Emerging Talent TV Critics Choice. And the nominees are Atif Aslam for Sange Ma, Azan Sami Khan for Ishke La, Dananir Mubeen for Sinfe Ahan, Janice Tesa for Haps, Sachal Afzal for Bakhtavar. Let's see, आतिफ असलम को इस कैटेगरी में देख के मुझे थोड़ा सा अजीब सा लगता है, but he's done such a wonderful job, so he deserves it as an actor also. So the award goes to पार्टी हो रही है. उत्तरी खैर. दानानी मुबीन. Congratulations. I want to thank my amma, abba. Coming from the sort of background I come from, I am thankful for them for letting me do what I'm doing. My entire family, my entire support system, I would absolutely not be able to even stand here if it weren't for my family. And this award specifically is dedicated to all the Sidras out there. This is to empower you guys and Thank you so much. Yeah. Congratulations. हमारी अगली कैटेगरी है बेस्ट ensemble play क्रिटिक्स चॉइस. और इसके लिए हम लोग बुलाने जा रहे हैं द टैलेंटेड अरसलान नसीर एंड द ब्यूटिफुल मीरा सेठी. भाई चुपके चुपके के आदि और गुले राना हमारे साथ हैं. Let's have a look at the nominees. Best Ensemble Play, Critics Choice, and the nominees are Bacha Begum, Hum Tum, Mere Hum Safar, Sange Ma, Sinfe Ahan. Acha ji, and the winner is Sinfe Ahan. Thank you, Lux, for honoring us with this award. This is one of the most beautiful moments of our life. I would like to thank ISPR for choosing us to produce Sinfe Ahan and for trusting us
जिस तरह हम इस मैसेज को देना चाहते थे कि लड़की कुछ भी कर सकती है, आज की लड़की, अगर उसके घर वालों की सपोर्ट उसके साथ हो। क्या बात, वेरी वेल सेड। चल पड़ी तू किस रास्ते दीवानी, आपने खुद को कहना है कि तू नहीं कमजोर, आ लगा ले जोर, कल बुलंद परचम ऐसे हमारा कि देखे दुनिया तेरी हिम्मत, कांच की गुड़िया ना समझे अब हमें कोई, एहसान ये तेरे कदम पहचान तू सिंफ अहन। थैंक यू, थैंक यू सो मच सना, थैंक यू। अगली कैटेगरी ऐसी है कि जिसके बारे में वो कहावत नहीं है, जो मिसाल होती है कि सोची प्यात बंदा गया, ये वो लोग हैं जो सोचते रहते हैं और वाकई ही सोचते रहते हैं। एब्सोल्युटली, आम लोगों की जिंदगी में इवेंट्स होते हैं लेकिन इन्हें उसी इवेंट में कोई सिचुएशन नजर आ जाती है। बिल्कुल, और जिस एक्सीलेंस से ये सिचुएशन पिरोकर कहानियां बुनते हैं, मैं तो कहता हूं ये वाकई अपनी मिसाल आप है। द कैटेगरी इज बेस्ट टीवी प्ले राइटर क्रिटिक्स चॉइस। मैंने इतनी खूबसूरत बात की उसको एक्नॉलेज भी नहीं किया। नहीं नहीं, मुझे पता है कि आपके अंदर भी एक छोटा मोटा सा राइटर है, इस पे बात करेंगे, लेकिन फिलहाल प्रेजेंटर्स को बुला लेते, काफी देर से इंतजार कर रहे हैं। टू वेरी टैलेंटेड एक्टर्स एंड राइटर्स देमसेल्व्स, प्लीज वेलकम यासिर हुसैन एंड अमर खान। थैंक यू सो मच यासिर एंड अमर, आप यहाँ पर आ गए हैं। हम चल रहे हैं अगली कैटेगरी की तरफ, आपको पता है कितनी इंपॉर्टेंट कैटेगरी के लिए आज हमने आपको बुलाया। सो लेट्स हैव अ लुक एट द नॉमिनीज प्लीज। बेस्ट टीवी प्ले राइटर क्रिटिक्स चॉइस एंड द नॉमिनीज आर फाइजा इफ्तिखार फॉर एक थी लैला, मुस्तफा अफरीदी फॉर संगे माह, नादिया अख्तर फॉर बख्तावर, कैसर हयात फॉर इश्के ला, उमेरा अहमद फॉर सिन्फे आहन। आप लोग बूझते रह जाएंगे कि इस थैले में क्या है। ठीक है ठीक है, लेकिन इस वक्त जरूरी यह है कि इस एनवेलप में क्या है। बिल्कुल, बेस्ट टीवी प्ले राइटर क्रिटिक्स चॉइस, मुस्तफा अफरीदी फॉर संगे मा। The director of Sange Ma, mashallah. Saifi bhai, bahut bahut mubarak ho aapko. Mustafa Afridi, hamesha ki tarah. Pichli baar unko Sange Marmar ke liye award mila tha. Wo us zamane mein Karachi mein rehte the. Wo award show Lahore mein hua tha, Lux Style Award. Wo Karachi se Lahore gaye aur hotel mein sote rahe aur nahi aaye. Aur unka award maine liya tha. Aaj ye dusri martaba ho raha hai. He is a great writer. Main samajhta hu Pakistan ke बेहतरीन राइटर्स में से एक मुस्तफा अफरीदी हैं। क्या मुस्तफा अफरीदी, आपको बहुत मुबारक। गॉड ब्लेस यू यासिर एंड अमर। हमारी नेक्स्ट कैटेगरी है बेस्ट टीवी डायरेक्टर क्रिटिक्स चॉइस। अब देखते हैं कि क्या होने जा रहा है इस कैटेगरी के अंदर। आई थिंक ये सरमत खुसरट को मिलना चाहिए। सरमत खुसरट तो नॉमिनेट ही नहीं है इस कैटेगरी में भाई, टीवी में। बिल्कुल, इसलिए जब तक कोई चीज स्क्रिप्ट नहीं आती सरमत प्ले डायरेक्ट नहीं करता, ये आपको तो पता है। तो इस कैटेगरी में वाकई सरमत को होना चाहिए था। अभी जो आप थोड़ी देर पहले वो कमेटी के चेयरमैन की बात कर रहे थे ना, वो आपको इसीलिए नहीं मिल रहा चेयरपर्सन, आपके ऐसी बातों की वजह से। एनीवे, हम अगली तरफ बढ़ते हैं। हमारा बेस्ट डायरेक्टर ऑफ द ईयर और टू प्रेजेंट दिस अवार्ड हमारे साथ यहाँ पर है, प्लीज वेलकम द वन एंड ओनली हाजी मुश्ताक और बारबीना एहतशामुद्दीन और सबीना फारूक। श्याम भाई, आज तो पुलाव में किशमिश जैसे लग रहे हैं आप। थैंक यू, आप भी बहुत प्यारे लग रहे हैं माशाल्लाह। सबीना कैसी हैं आप, ठीक हैं? मैं ठीक हूँ बिल्कुल। यू गाइस डिड अमेजिंग वर्क माशाल्लाह, क्या अच्छा आप लोगों का प्ले था, सच अ वंडरफुल परफॉर्मेंस, वेरी स्ट्रॉन्ग परफॉर्मेंसेस बोथ ऑफ यू। अच्छा जी, हम नॉमिनीज की तरफ चलते हैं क्योंकि काफी इंपॉर्टेंट कैटेगरी है जिसके लिए आप लोगों को सहमत दी है। लेट्स हैव अ लुक एट द नॉमिनीज पीपल। बेस्ट टीवी डायरेक्टर क्रिटिक्स चॉइस एंड द नॉमिनीज आर एहसन तालिश फॉर चौराहा, नदीम बेग फॉर सिन्फे आहन, सैफी हसन फॉर संगे माह, शाहिद शफात फॉर बख्तावर, यासिर हुसैन फॉर एक थी लैला। बहुत मुश्किल फैसला है, आपको सिर्फ पढ़ना है जी। And now, the moment. So the best TV director, Critics' Choice, goes to
सैफे हसन फॉर संगे मा. लेकिन मैंने अहदे वफा निभाया है. क्या बात, बहुत मुबारक. मैं अपने रब का शुक्रगुजार हूँ जिसने इज्जत बख्शी. मैं अपनी बीवी का शुक्रगुजार हूँ मेरी हर कामयाबी के पीछे जिसका हाथ है. हम टीवी का शुक्रगुजार हूँ मेरे उन ड्रामों को भी चलाते हैं जिनकी रेटिंग नहीं आती. मेरी टीम, मेरे कैमरामैन, मेरे एसोसिएट डायरेक्टर, मेरे असिस्टेंट डायरेक्टर्स, उन सब का शुक्रिया. मेरी कास्ट, आतिफ असलम का शुक्रिया जिन्होंने ये ड्रामा करने पे एग्री किया. लेकिन आखिर में मैं आप लोगों से एक बात ज़रूर कहना चाहता हूँ. ये जो हम डायरेक्टर्स का अवार्ड लेते हैं, ये हम डायरेक्ट तो करते हैं लेकिन इसके पीछे दो बड़े इम्पोर्टेंट पिलर्स होते हैं, वो राइटर और प्रोड्यूसर होते हैं जो हमें प्लेटर बना के दे देते हैं और हम शूट करने चले जाते हैं और आखिर में अवार्ड भी ले लेते हैं. खैर वो भी अवार्ड लेते हैं लेकिन मैं मोमना और मुस्तफ़ा का बे इंतहा शुक्रगुजार हूँ. थैंक यू वेरी मच. अस्सलाम वालेकुम. क्या बात, क्या बात. नाउ अपने दिलों की धड़कन को थाम के रखिए क्योंकि अब बारी आ रही है एक ऐसे अवार्ड की कि हमारे ब्लॉगर्स बेचैन हो रहे हैं. दे आर एट द एज ऑफ देयर सीट्स. अब आती है बारी टीवी एक्टर एंड एक्ट्रेस क्रिटिक्स चॉइस. एब्सोल्युटली, सबसे पहले वी ऑनर द मोस्ट लव्ड एक्ट्रेस ऑफ द ईयर जिनमें बहुत टफ कॉम्पिटिशन है. 2022 में दोबारा में मेहरुन्निसा ने सोशल स्टीरियोटाइप्स को चैलेंज किया और मेरे हमसफर की हाला ने कि ऑन स्क्रीन केमिस्ट्री क्या बात है. क्या बात, एक तरफ एक थी लैला की मिस्टीरियस लैला और दूसरी तरफ है द वेरी रेजिलिएंट एंड अनअपोलोजेटिक बख्तावर. सिन्फियान की राबिया सफी ने यह बताया है कि वुमेन नॉट ओनली वेयर पराठा, दे कैन वेयर कॉम्बैट शूज. इन सारी क्रिटिकली अक्लेम्ड परफॉर्मेंसेस ने पूरी दुनिया में धूम मचा दी. नाउ लेट्स सी हु इज द विनर टुनाइट. टू प्रेजेंट दिस अवार्ड प्लीज वेलकम द ब्यूटीफुल ऑन स्क्रीन एंड ऑफ स्क्रीन जोड़ी अख्तर एंड इशरत फ्रॉम द फिल्म इशरत मेड इन चाइना. प्लीज वेलकम सनम सईद एंड मोहिब मिर्ज़ा. क्या बात है, जी बहुत बहुत मुबारक यूनिलीवर लक्स को ये इवेंट. हम टीवी बहुत बहुत मुबारक. वेरी वेल ऑर्गेनाइज्ड, बहुत सीमलेस जा रहा है, बहुत खुशी हो रही है. एंड द नॉमिनीज फॉर बेस्ट फीमेल एक्टर क्रिटिक्स चॉइस, लेट्स हैव अ लुक. बेस्ट टीवी एक्टर फीमेल क्रिटिक्स चॉइस एंड द नॉमिनीज आर अदिका केयानी फॉर दोबारा, हानिया आमिर फॉर मेरे हम सफर, इकरा अजीज फॉर एक थी लैला, सज्जल अली फॉर सिन्फे आहन, युमना जैदी फॉर बख्तावर. बेस्ट टीवी एक्टर फीमेल क्रिटिक्स चॉइस गोज टू युमना जैदी फॉर बख्तावर. बख्तावर अगर आज थैंक यू कहती तो कैसे कहती? एवरी टाइम हम लोग वी पुट अ लॉट ऑफ एफर्ट टू एवरी कैरेक्टर एंड बड़ी मेहनत होती है, बहुत बहुत एफर्ट लगती है. बट ये जो 10 कदम है वो मेरे लिए हमेशा बहुत मुश्किल होते हैं. सो दिस इज़ माई 4th लक्स अवार्ड. थैंक यू सो मच लक्स. और एक और चीज़ मैं कहना चाहती हूँ कि नो मैटर वॉट somebody इज स्टैंडिंग बाई योर साइड और नॉट, इफ़ अल्लाह इज स्टैंडिंग बाई योर साइड, नो वन इन द वर्ल्ड, नो पावर इन द वर्ल्ड कैन मूव यू फ्रॉम द प्लेस यू डिजर्व. थैंक यू लक्स. ब्यूटिफुल सर. थैंक यू यमुना. और दिनों साथ आगे बढ़ते हैं. अगला अवार्ड है बेस्ट टीवी एक्टर मेल क्रिटिक्स चॉइस. यहाँ भी बहुत टफ कंपटीशन है. बरसात बिलाल अब्बास ने दोबारा मुझे अपना फैन बना लिया परफॉर्मेंस से.
क्या बात है, फरहान सईद ने मेरे हम सफर में फिर से बताया कि मर्द को दर्द होता है। यासिर हुसैन ने इंस्पेक्टर साजिद बन के साबित किया कि वो कितने वर्सटाइल हैं। और नुमान इजाज ने वही हरकत की जो हम एक्सपेक्ट कर रहे थे, एक और मास्टर क्लास एक्टिंग की। मतलब बाज क्यों नहीं आते बंदा यार, आई डोंट नो। और फैसल कुरैशी ने दिले मोमिन ने अपने फैंस के दिल मोम की तरह पिघला दिए। व्हाट एन अमेजिंग परफॉर्मेंस, इन सबके लिए बहुत सारी तालियां होनी चाहिए। मगर देखना तो ये है कि अवार्ड कौन घर लेके जा रहा है। टू प्रेजेंट द अवार्ड प्लीज वेलकम दम मस्तम के बाऊ इमरान अशरफ और द स्टाइल आइकॉन आयशा उमर। कैसे इमरान, आप खैरियत से हैं? अस्सलाम वालेकुम फहद भाई। अस्सलाम वालेकुम। इतने प्यारे आप दोनों लग रहे हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट कैटेगरी के आप लोग आए हैं। क्या लगता है कौन जीतेगा आज इन सारे बेहतरीन एक्टर्स में से? इमरान अगर मैं तुमसे पूछूं तो मुझे तो लगता है जितने भी लोग नॉमिनेटेड हैं वो जीत चुके हैं, तो नॉमिनेटेड है। ये तो बट साहब को कहने वाली लाइन थी। नहीं नहीं, बिल्कुल सही कहा है फहद भाई। आप तो आप सीनियर हैं, आपसे बेहतर सवाल और जवाब किसी के पास नहीं होता, तो इंशाल्लाह आप जीतेंगे तो मैं सेलिब्रेट करूंगा। डीप, ऐसा ना करो। आयशा, क्या हम नॉमिनेशन देख सकते हैं अगर आपकी इजाजत? देख सकते हैं। लेट्स हैव अ लुक एट द नॉमिनीज प्लीज। बेस्ट टीवी एक्टर मेल क्रिटिक्स चॉइस एंड द नॉमिनीज आर बिलाल अब्बास खान फॉर दोबारा, फरहान सईद फॉर मेरे हम सफर, फैसल कुरैशी फॉर दिले मोमिन, नुमान इजाज फॉर कैसी तेरी खुदगर्जी, यासिर हुसैन फॉर एक ही लैला। Any guesses, guys? बताएं बताएं जरा एक जवाब। I heard a Bilal. अब बता भी दो। And the award for best TV actor male critics choice goes to Bilal Abbas. Yes! अस्सलाम वालेकुम। फर्स्ट ऑफ ऑल बहुत अच्छा लगता है जब आपका बहुत अच्छा दोस्त और बहुत अच्छा एक्टर आपको अवार्ड प्रेजेंट करे। थैंक यू सो मच क्रिटिक्स फॉर बीइंग सो काइंड विद मी। थैंक यू मोमिना भाभी फॉर दिस अपॉर्चुनिटी। दानिश नवाज, हदीका कियानी, सरवत नज़ीर, दिस वुडन्ट हैव बीन पॉसिबल विदाउट यू गाइज। एंड ये बहुत स्पेशल है बिकॉज माई अम्मा इज रोना नहीं है। क्या अम्मा मेरी साथ है। अरे क्या बात है। अस्सलाम वालेकुम। माय अम्मा इज हियर। मुबारक मुबारक। मेरी हर अचीवमेंट पे मैं सबसे ज़्यादा प्राउड मेरे पेरेंट्स फील करते हैं, सो दिस वन इज़ फॉर देम। एंड ऑल दो ये क्रिटिक्स अवार्ड है, बट आई स्टिल वॉन्ट टू थैंक माई ऑडियंस फॉर एक्सेप्टिंग मी एंड फॉर गिविंग मी सो मच लव, और इंशाल्लाह मेनी मोर टू कम। थैंक यू। थैंक यू बिलाल। कांग्रेचुलेशन बिलाल। थैंक यू सो मच आयशा। मेरा ख्याल है कि अब हम आगे बढ़ते हैं और एक खूबसूरत परफॉर्मेंस की तरफ जा रहे हैं, जिसके बारे में मैं यही कहूंगा कि पहली मोहब्बत का भोलापन, बलोचिस्तान की सादगी और दिल को छू जाने वाली मेलोडी, ये सब चीज़ें इंग्रेडिएंट्स हमारी अगली परफॉर्मेंस में है। और मैं ये कहूंगा कि ये मेरे ड्रामे का गाना है जिसकी वजह से हमें बहुत इज्जत मिली, कैफी को बहुत इज्जत मिली। प्लीज वेलकम वन एंड ओनली कैफी खलील। कम ऑन। प्यार हुआ
बलाए तेरे सदके उतारे है तमन्ना हमें तुम्हें अपना बनाए नहीं मुश्किल फकीरानी पीरो मुरीदानी इश्के वलियानी खुदाए खलीलानी इश्के पिड़ा के मर्चा दफ्तरा बानी हमलों गंजा कसी हस्ती बिजानी इश्क नूर वा तरबा मिसरी चम्मानी नबी इश्क चुकी तो कुता फिलानी कना यारी Gentlemen, please welcome once again Dure Fisher and Fahad Mustafa. What an amazing performer, Kefi. Kya baat hai? Acha bhai, aage badhte hain aur bahut hi interesting categories abhi bhi baki hain. Wo kaun si hai? Before we move on, I was really looking forward to this category. Same here. Viewers' choice category meri bhi personal favorite hai. Kahin to awam ka opinion matter karta hai? Bilkul. लेकिन मेरी एक्साइटमेंट सिर्फ ये कैटेगरी नहीं बल्कि ये स्पेशल अवार्ड है ऐसा ही है मेरा भी बिल्कुल एग्जैक्टली यही सोचना है इसके बारे में इसीलिए मैं भी बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हो गया हूँ लेडीज एंड जेंटलमैन कहते हैं एन एक्टर्स जेन्युइन जर्नी अनफोल्ड्स व्हेन दे स्टेप ऑन स्टेज विद पर्पस आज हम जिनको सेलिब्रेट कर रहे हैं उनका करियर भी एक रोशन पर्पस की दास्तान है अपने इनक्रेडिबल बॉडी ऑफ वर्क के साथ शी ब्रोक द ग्लास सीलिंग्स मेनी टाइम बट जेंटली एंड ब्यूटिफुली वो हमारी सीनियर भी हैं हमारी दोस्त भी हैं हमारी को एक्टर भी हैं हमारी क्रिटिक भी हैं और हम सब की इंस्पिरेशन भी हैं मेरी पहली को एक्टर मेरी डायरेक्टर एनिमल्स राइट एक्टिविस्ट स्टोरी टेलर आर नेशनल फॉर एवर स्वीट हार्ट बट बिफोर वी ऑनर दिस एपिक एजेंट ऑफ पॉजिटिव चेंज आई रिक्वेस्ट मिस सारा सादिक मार्केटिंग मैनेजर यूनिलीवर पाकिस्तान टू प्लीज जॉइन अस ऑन स्टेज टू टेल अस मोर अबाउट दिस अवार्ड I'm honored to announce the next special award, the Lux Change Makers Award. This award has been conceived by women for women to celebrate what we believe are Lux women. Women of great talent who have paved their unique path and in doing so have inspired millions of others to do the same or even better.
women who are beautiful inside and out and have been unapologetic about their convictions and have the strength to create change around them, a change that challenges the stereotypes of conventional female roles or create opportunities for fellow women to succeed. We have honored women whose spark has lit up our screen, transformed our fashion sensibilities, challenged the worldviews of those around them and inspired millions to embrace the substance of these Pakistani women agents of change. Aaj bhi hum aise hi ek icon ko recognize karne aaye hain. Yahan khade hoke, you know, I feel a lot of joy and excitement because I have the opportunity to express my unmatched admiration and that of millions of women, girls and men who have all felt this admiration in their hearts for this trailblazer. In defying the conventional image of what a leading lady should be with her unique style, इन्होंने पाकिस्तान की तमाम खवातीन को एक नए दौर की इंडिपेंडेंट वुमन का रोल दिखाया है. विद हर आइकॉनिक परफॉर्मेंस शी मे हैव बीन रिस्पॉन्सिबल फॉर अ रिकॉर्ड नंबर ऑफ यंग फीमेल डॉक्टर्स इन दिस कंट्री. ये वाहिद इंसान थी हु कुड हैव स्टूड अप टू द स्टर्न एंड सॉम्बर डॉक्टर एमर एंड विद हैड ऑल ऑफ अस चीयरिंग बिहाइंड हर. एज सानिया शी वाज द लाइफ ऑफ द पार्टी एंड द आइकॉनिक पॉपुलराइजिंग फोर्स बिहाइंड सम पावरफुल डायलॉग्स एंड कैरेक्टर्स throughout her career with her impeccable comic timing, enviable beauty, endearing charm, and disruptive courage. She has upgraded the level of performance for anything she has ever touched. After making her mark as an actor, she has become a force to be reckoned with as a director and a producer. And she's using her passion to tell powerful stories with a unique lens and a courageous perspective, authentic at that. An activist for human rights, an advocate for the best that this industry has to offer, a fierce lover of animals, and a woman almost all Pakistani girls want to make their best friends. She's a true representation of everything that the Lux Change Maker Award aims to celebrate. Ladies and gentlemen, the inspiring, the charming, the ever beautiful Lux Change Maker 2023, Mareena Khan. कभी तन्हाइयाँ की चुलबुली सनिया तो कभी धूप किनारे की एम्बिशियस डॉक्टर जोया. किरदार लातादाद लेकिन इम्पैक्ट हमेशा लाजवाब. करोड़ों दिलों में बसने वाली एक एक्सेप्शनली टैलेंटेड फिनोमिना का नाम है मरीना खान. मरीना खान बेहतरीन दोस्त, बेहतरीन डायरेक्टर, बेहतरीन कुक, नो गॉसिप्स, नो बैक बाइटिंग और यकीन जानिए यही एक अच्छे इंसान की खूबियां हैं. पिशावर में पैदा हुई लेकिन अपनी आर्टिस्टिक जर्नी से पूरे पाकिस्तान की हो गई. बंदिश, परदेश, मुश्किल, द सुपरहिट बारात सीरीज एंड लाला बेगम, हर जॉनरा में मरीना ने नए बेंचमार्क सेट किए. I have loved Mareena for very different reasons. I have worked with her as a co-star. I have worked with her as an actor. She has directed me. और अभी recently हमने ACF के लिए एक short film की जिसमें मैं acting करी थी and Mareena was directing. It's an absolute joy. Mareena के characters entertaining होने के साथ साथ लड़कियों को एक नए पर्सपेक्टिव से सोचने पे इनकरेज करते रहे हैं. मरीना एक ऐसी स्टार हैं जिन्होंने कभी ट्रेंड फॉलो नहीं किया बिकॉज शी वॉज ऑलवेज बिजी मेकिंग वन. जब सारा जमाना लंबे गेसुओं के गीत गाता था तो मरीना शॉर्ट हेयर कट बिकेम द टॉक ऑफ द टाउन. जब काली काली जुल्फें इन थी तो मरीना ने अपनी सॉल्ट एंड पेपर लुक से एक नया ट्रेंड सेट किया. कमाल की डायरेक्टर, कमाल की एक्टर. बचपन में जब धूप किनारे चलता था तो हम सब बोलते थे कि मैं मरीना खान से शादी करूंगा. ये हम सब की ख्वाहिश होती थी लेकिन रिस्पेक्ट मेरी आज इतनी है कि मैं उनको अगर बड़ी बहन भी कहूँ तो वो गलत नहीं होगा. अगर मरीना की पहली मोहब्बत अदाकारी है तो दूसरी यकीनन उनकी बिल्लियां हैं. मरीना ने उस जमाने में एनिमल राइट्स पे काम किया जब इस हवाले से अवेयरनेस ना होने के बराबर थी.
Legendary actress, captivating host, talented TV and film director, and an inspiring beacon of change. Mareena Khan is baat ki ek jeeti jaagti misaal hai. An empowered woman is powerful beyond measure and beautiful beyond description. She's very hardworking as a director also, as an actor also. Aap isi tarah khush rahein aur isi tarah active rahein. I want to thank you today, Mareena, for doing all that you have done for us mere mortals and never shutting your doors to all the animals that you love. The Lux Style Awards takes immense pleasure to honor the legendary Mareena Khan with the Lux Change Makers Award. I'm just going to ask Asma Haq to also join me here to honor Mareena Ji, Head of Beauty, Wellbeing and Personal Care. Let's give it up for Mareena Khan, ladies and gentlemen. I'm very humbled and I'm very honored to receive this award and to be put in the same category as Haseena Apa and Nazia Hassan. So thank you, Lux, for this recognition. I would quickly like to thank three men who've had a huge impact in my life. The first is Shehzad Khalil, one of the greatest in our industries, is the reason why I'm standing here. He convinced me that I could act and also in my own language. My father, who forced me to stay in the field, and my husband, who's around somewhere, for never changing a thing about me. And all my friends, my family, thank you so much. And I would like to just leave you with some lines of Michael Jackson's Man in the Mirror, that if you want to make this world a better place, take a look at yourself and make that change. Thank you so very, very much. Thank you so much, Mareena. It's time we honor the most popular TV plays, OSTs, directors and actors of 2022. We begin with the best original soundtrack, Viewer's Choice, wo gaane jinhe audience ne apni zindagi ka background score consider kar liya. Aksar isi track ki wajah se wo episode ya wo scene hum baar baar dekhte hain. True, bilkul. To present these awards, I would like to welcome the one and only Ijaz Aslam and Sarwat Gilani. Assalamu alaikum everyone. Sarwat, congratulations. Thank you. Bahut hi important category hai. So I hope ki aap log sahi se ye kaam kar lenge. Ijaz bhi kar payenge aap? Koshish. Let's try. Let's have a look at the nominees. Let's see the nominees. Best Original Soundtrack, Viewer's Choice. And the nominees are Hubs, Hum Tum, Kaisi Teri Khud Garzi, Mere Hum Safar, Sange Ma. Tough choice hai. Best Original Soundtrack, Viewer's Choice Award goes to Mere Hum Safar. Khan sahab, bahut mubarak ho. Mere Hum Safar, what an amazing serial, amazing song. Internationally, very, very popular serial this was. And really thanks Lux Award and Hum TV, Sigma, and my all music crew. So thanks everyone, aap sabke pyar ka bahut bahut shukriya aur thank you Ijaz bhai aapka bahut bahut well done Fahad bhai Dure Fishan and Sarwat Gilani sahab, thank you ji Dure. Moving on, jahan ek taraf hamari screen short form of content se bharti ja rahi hai, hamari next category ek aisi kahani ko honor karegi jisme koi jaldbazi nahi hai. इस कहानी को बहुत आराम आराम से सुनाया जाता है। ये वो ड्रामा है जिसकी पहली एपिसोड वाले दिन कोई अगर बच्चा पैदा हो जाता है तो आखिरी एपिसोड तक वो स्कूल जाने तक की उम्र तक पहुंच जाता है। मैं आपको गारंटी दे सकता हूँ। The award is award is for best TV long serial viewers choice and to present this award I'd like to welcome the very handsome Adil Hussain and the spectacular Dananish. Assalamualaikum. Assalamualaikum Adil. Welcome. बहुत बहुत शुक्रिया आप दोनों का. Thank you. चलो जी nominees देख लेते हैं. Let's have a look at the nominees.
Best TV Long Serial, Viewer's Choice. And the nominees are Betiyan, Mushkil, Faristan, Siani, Wo Pagal Si. All right, so. So, the winner of the Best TV Long Serial Viewer's Choice is Betiyan. मेरा ख्वाब पूरा हुआ ख्वाब पूरा हुआ आज फाइनली अदील के हाथ से ये अवार्ड लेके बहुत अच्छा लग रहा है थैंक यू लक्स थैंक यू व्यूअर्स एक्चुअली जिन्होंने वोट किया बहुत सारी बातें हम सुनते हैं हमारे ही कंटेंट को लेके अलग अलग बातें की जाती हैं वी शुड रिमाइंड आवर सेल्व्स कि दिस इज़ ऑल अबाउट द पीपल हु लव आवर ड्रामाज हमें उनकी रिस्पेक्ट करनी चाहिए कि वो सब कुछ देखते हैं अच्छे कॉन्टेंट को वो खुद समझ जाते हैं खुद सराहते हैं तो हमें उनको डिक्टेट एटलीस्ट नहीं करना चाहिए एंड ऑफ कोर्स जे यू बिकॉज वी बिलीव इन यू इट्स योर विजन एंड दैट्स व्हाई यू नंबर वन बडी गॉड ब्लेस यू खुश रहिए थैंक यू अब अवार्ड थोड़ा सा टेढ़ा करके रखते हैं ऐसे जरा इतराते हुए जी वी नाउ अबाउट टू एक्नॉलेज द स्टोरी दैट वॉन हार्ट्स जी वो कहानी जिसको रेटिंग्स अप्रिसिएशन और वोट्स सबसे ज्यादा अपने नाम किए थे कैटेगरीज बेस्ट टीवी प्ले व्यूअर्स चॉइस टू प्रेजेंट दिस अवार्ड प्लीज वेलकम द वेरी अमेजिंग हिबा बुखारी एंड निदा यासिर द मॉर्निंग शो क्वीन थैंक यू निदा फॉर लुकिंग सो ब्यूटिफुल एवरी डे वी अडोर यू एंड वी लव यू एंड हिबा दैट गोज फॉर यू टू जी तो कैटेगरी की तरफ बढ़े जरा लेट्स हैव अ लुक एट द नॉमिनीज प्लीज Best TV Play, Viewer's Choice. And the nominees are Hum Tum, Kaisi Teri Khud Garzi, Mere Hum Safar, Sange Maah, Sinfe Ahan. Anji. Let's say it together. Let's say it together. So the Best TV Plays, Viewer Choice Award goes to कैसी तेरी खुद गर्ज़ी क्या बात है मुबारक है बेस्ट टीवी प्ले व्यूअर्स चॉइस आवर फर्स्ट अवार्ड एज आई ड्रीम एंड व्हाट अ जर्नी इट हैज बीन All my team at iDream, all the team at ARY, Ali Bhai, to the content team, to everybody who has been so supportive of us. To the actors, to the writer, to the director, Ahmed Bhatti Bhai, this is for all of us. And we will celebrate it because this is the first of many and we will win many more, inshallah, in the years to come. Thank you so much. Thank you. Thanks a lot. And now the biggies. वो एक्टर्स जिनकी लाजवाल परफॉर्मेंसेस से पत्थर भी रो पड़े वो एक्टर्स जिनकी स्क्रीन पे आते ही रिमोट को सबकी पहुंच से दूर रख दिया जाता है क्योंकि इनके होते हुए चैनल बदलने की गलती फैंस बर्दाश्त नहीं कर सकते वो एक्टर्स जिनके ड्रामों को स्पॉन्सर करने के लिए एडवर्टाइजर्स में जंग छिड़ जाती है वो एक्टर्स जिनकी परफॉर्मेंस रातों रात मोनेटाइजेशन स्टार्ट करवाती है द अवार्ड फॉर बेस्ट टीवी एक्टर एंड एक्ट्रेस व्यूअर्स चॉइस सबसे पहले वी ऑनर द क्वीन हु सिजल्ड द टीवी स्क्रीन्स इन 2022 टू प्रेजेंट दिस अवार्ड हम बुलाने जा रहे हैं प्लीज वेलकम द अमेजिंग हिना बायात एंड द वर्सेटाइल समी खान Hello. From Gilgit to Lux. From Gilgit to Karachi. अब जब कराची आ ही गए हैं थोड़ा सा अवार्ड की तरफ फोकस कर लेते हैं क्योंकि ये अवार्ड इस वक्त धड़कने बढ़ा चुका है काफी सारे लोगों की So let's have a look at the nominees. Best TV Actor, Female, Viewer's Choice. And the nominees are Aiza Khan for Chaudhary and Sons. Hania Amir for Mere Hum Safar, Hiba Bukhari for Mere Hum Nasheen, Ramsha Khan for Hum Tum, Yumna Zaidi for Bakhtawar. Yeah.
This is such a tough competition, because I think everyone who's been nominated is just beyond brilliant. तो अब हम क्या करें? हर एक्टर में थप्पड़ खाने की हिम्मत कम होती है, और एक एक्टर है जिसने मेरे हाथ से थप्पड़ खाया है और आज अवार्ड उसका है, यमुना ज़ैदी फॉर बख्तावर. एक स्पीच तैयार करके लाई थी, लेकिन थोड़ा बहुत अपने ऊपर एक अवार्ड का कॉन्फिडेंस था, लेकिन ये दो मेरे लिए बहुत ख्वाब सा है, और ये वो है जिसके लिए मैंने 11 साल बहुत मेहनत की, और ये वो है जिसके लिए मैंने बहुत सारे फॉर्मूलाज तोड़े और बहुत सारे नॉर्म्स भी तोड़े और फॉलो नहीं किए, और मैं आज बहुत खुश हूँ. थैंक यू सो मच लक्स, थैंक यू सो मच हम टेलीविजन, थैंक यू सो मच बख्तावर एंड ऑल दोज पीपल हु हैव वोटेड फॉर मी, माय बिगेस्ट स्ट्रेंथ, माय फैंस, माय व्यूअर्स फ्रॉम ऑल ओवर द वर्ल्ड. आई लव यू गाइस, थैंक यू सो मच लक्स. क्या बात है. एंड नाउ द अवार्ड इज फॉर बेस्ट टीवी एक्टर मेल व्यूअर्स चॉइस. भाई वाह, ये वो मैग्नेटिक परफॉर्मर्स हैं जिन्होंने अपनी तरफ वोट्स को ऐसे खींचा जैसे आयजा खान फॉलोअर्स को अपनी तरफ खींचती हैं. टू प्रेजेंट दिस अवार्ड आई वुड लाइक टू कॉल, इट्स रिटन 3 times हियर बट आई वुड से 5 times अवार्ड विनर यमुना ज़ैदी. सूरत-ए-हाल कुछ ऐसी है कि अभी-अभी आपने एक अवार्ड लिया है, अब आपने देना है और क्योंकि अवार्ड्स कम है तो हम आप ही के अवार्ड देंगे. नहीं, ये मैं नहीं होने दूंगी. ठीक है, ओके. सो लेट्स हैव अ लुक एट द नॉमिनीज. बेस्ट टीवी एक्टर मेल व्यूअर्स चॉइस एंड द नॉमिनीज आर अरसला नसीर फॉर परिस्तान, आतिफ असलम फॉर संगे माह, दानिश तैमूर फॉर कैसी तेरी खुदगर्जी, फरहान सईद फॉर मेरे हम सफर, फिरोज खान फॉर हब्स. एनी गेसेस? फरहान सुन ले, यहाँ पे भी सुन ले, यहाँ पे भी कुछ लिखा हुआ है. सॉरी, हम तो ऐसी पब्लिक की आवाज बता रहे हैं. बेस्ट टीवी एक्टर मेल व्यूअर चॉइस अरसलान नसीर परिस्तान. डबल चेक, आतिफ से ज्यादा वोट पड़ गए मुझे. कह तो ऐसा ही रहे. थैंक यू वेरी मच. थैंक यू लक्स, थैंक यू हम टीवी. दिस इज बेसिकली द व्यूअर्स चॉइस अवार्ड, सो थैंक यू सो मच फॉर द वोट्स. थैंक यू फॉर ऑल द पीपल हु सपोर्टेड मी थ्रू थिक एंड थिन. आप लोगों की वजह से ही मैं इधर हूँ. सो थैंक यू सो मच फॉर द वोट्स. थैंक यू. एंड नाउ इट्स टाइम फॉर वन ऑफ द मोस्ट डायनामिक परफॉर्मेंसेस ऑफ टुनाइट. रोलर कोस्टर राइड तो एलएसी की हर परफॉर्मेंस होती है, बट ये आपको फ्रंट सीट वाली फील देगी. ऐसा? गेट रेडी टू डांस एंड सिंग योर हार्ट्स आउट, क्योंकि अब कुछ फिल्मी होने वाला है. 2022 के बेस्ट फिल्मी सॉन्ग्स का जादू रिक्रिएट करने आ रहे हैं एक हीरो और हीरोइन. हीरो बड़ा डैशिंग है, थोड़ा चार्मिंग है, थोड़ा स्वीट है. द हार्टथ्रॉब ऑफ पाकिस्तान, द वन एंड ओनली फरहान सईद. दूजा देश इको भेस तेरा मेरा सोनिया, आदि जंग कादा बैर फिर साडा सोनिया. अलग घर हो बंद बॉर्डर हो, खुला रहे तो सब थक कर रहा है, नहीं सोच के कर लगा के उड़ के देखी एक बार. तंग तंग गड़कड़ंग, तंग गड़कड़ंग, तंग गड़कड़ंग, तंग तंग गड़.
हम तुझसे हाथ मिलाए तेरा अभी वो लेवल नहीं तुमसे जब भी टकराए तुम तो जी सह ना पाए क्या चाय का कब याद नहीं अरे समझे थे हम मरहम जिसको उसने हमको काटा सिरे से उलझी है जो भी मिलके सुलझा नैनो का काजल मेरा तीर जो चलाए दिल दा तू जानी बेलिया बनता फिरता है बड़ा हीरो देखो हाय मन ना तेरी बत्तिया तेरे उसे पीला रंग सूट करेगा पर्दे में रहने दे जो है छुपार थोड़ी जेंटल होगी थोड़ी मेंटल होगी स्टड मेरे जैसा हो तो हैंडल होगी कोई हूर होगी आओ मंजूर होगी एक बल भी आंखों से ना दूर होगी ओ बन के मेरी हीर तकदीर जो मिल जाए राजा मैं बन के मिला बेबी हो ऐसी जो लव यू कह के शर्माए मैं लुक देंदा रवा हवाओं में रंगा दे सज के डेरे इश्क दे मेले यहां ओ जट केंदा तू कर इस बार दिल कर टंगडा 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 मिल सजना नु पर दिल तार दिल कर टंगडा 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 जानिए क्यों नखरे बखानिए आशिकां दा दिल का तो ऐला तड़पानिए होली होली खड़ाल कर दी शैतानिए नी मेरा दिल लै गई तू मर जानिए ओ मर जानिए क्यों नखरे बखानिए आशिकां दा दिल का तो ऐला तड़पानिए होली होली खड़ाल कर दी शैतानिए नी मेरा दिल लै गई तू मर जानिए मेरी मर्जी मैं नखरे बखानिया आशिकां दे दिलां नू मैं ऐना तड़पानिया नी तू नार पटोले बरगी है गन्ना दे पटोले बन गई गतमा दे रोले
Ladies and gentlemen, please welcome once again the gorgeous Saba Qamar and the most charming Fahad Mustafa. Hi Allah. क्या हो गया आपको? जाइए ना, नॉमिनीज बेचारे कब से अपने अवार्ड का इंतजार कर रहे हैं। शमा के बिना परवाने की क्या हैसियत, मैं तुम्हारे साथ ही जाऊंगा। सोचता हूँ इन अवार्ड्स की होस्टिंग में तुमने अगर अपने मैनेजर की मर्जी के खिलाफ मेरा साथ ना दिया होता तो मेरी होस्टिंग तो बिल्कुल अधूरी रह जाती। कैसी बातें करते हैं आप, यह हमारा दौर नहीं है। आजकल तो एक स्वाइप में मोहब्बत का फैसला कर लिया जाता है। वो देखिए हानिया और कुबरा जीत जाने के लिए कैसे बेताब हो रही हैं। अल्लाह जाइए ना, वोट की तरफ बढ़िए। तो ठीक है सबर, ठीक है, अगर तुम्हारी मोहब्बत की यही कसौटी है तो शुरू करते हैं। चलिए नाजरीन, किसके सोए हुए अरमानों को लक्स की ट्रॉफी जगाएगी और किसका ख्वाब ख्वाब ही रह जाएगा, वो फैसले की घड़ी आ गई है। पिछले साल हमारी फिल्मों ने काफी सारी और काफी तेज तेज सांसें ली। वैसे ऐसी हालत तो दम तोड़ते वक्त भी होती है। ऐसी हालत जिंदगी बहाल होने से पहले भी होती है। मेरा इशारा उस बार पर था कि हमारी फिल्म्स ने इस बार काफी लैंडमार्क किस्म के कारनामे अंजाम। From winning at Cannes to winning hearts at home, हमारी फिल्म ने पड़ोसी मुल्क की फिल्मों को भी टक्कर दी। बॉक्स ऑफिस कलेक्शन से लेकर वैरायटी ऑफ जॉनर्स तक पिछले साल पाकिस्तानी सिनेमा का साल था। गिव इट अप फॉर आवर फिल्म इंडस्ट्री पीपल। उम्मीद करते हैं कि ये सांसें अब स्टेबिलिटी के साथ इन द कमिंग इयर्स भी चलती रहें। ऑन दैट नोट लेट्स गेट टू द फर्स्ट अवार्ड। द कैटेगरी इज बेस्ट फिल्म क्रिटिक्स चॉइस एंड टू डू द ऑनर्स हम बुलाने जाएंगे, प्लीज वेलकम द वन एंड द ओनली सीईओ ऑफ हम नेटवर्क मिस्टर दुरैद कुरैशी and the legend herself Mareena Khan. Mareena Khan, welcome again Mareena, welcome Dureed bhai. Mareena ji, aapse khaas mohabbat hai hame. Mujhe bhi aapse kasam khaiye. Dureed bhai, category is film aur dekhte hain ki kya hone ja raha hai. Let's have a look at the nominees please. Best film of the year, Critics' Choice, and the nominees are Tamastam, Ghabrana Nahi Hai, Joyland, Kamli, Qaid-e-Azam Zindabad. This is exciting. You go ahead. Film of the Year Critics' Choice Award goes to Kamli. This is for all the wonderful people who made Kamli possible. And here's to films that not always make money and that also not always give you the maza that is formulaic. And here's to the wonderful women like Saba, Nimra Bucha, Sania Saeed, my writer Fatima Sattar, Kaval Khusat, Sundar, my strength, Sundus, Saim Sadiq, my editor, Aves Gohar, the DOP, Manu Zedi, everyone, here's to the power of storytelling. Thank you for making us all believe in that we can have an individual voice and tell the stories the way we want to tell them. Thank you. We thank did it, Samad. Congratulations. Thank you, Sarbat. You have done wonderful job, you know. Agla award is Hassi ke liye hai. जिसने कहानी की स्क्रिप्ट से स्क्रीन तक की जर्नी को इस अंदाज से प्रेजेंट किया कि क्रिटिक्स ने फिल्म प्रीव्यू के बाद स्टैंडिंग ओवेशन दिया और सीटियां भी बजाएं। द अवार्ड इज फॉर बेस्ट फिल्म डायरेक्टर क्रिटिक्स चॉइस। लेट्स हैव अ लुक एट द नॉमिनीज। बेस्ट फिल्म डायरेक्टर ऑफ द ईयर क्रिटिक्स चॉइस एंड द नॉमिनीज आर साइम सादिक फॉर जॉयलैंड, सरमद सुल्तान खुसट फॉर कमली, वजाहत रऊफ फॉर पर्दे में रहने दो, यासिर नवाज फॉर चक्कर।
Critic Award goes to Selma Kusen for Kamli. Congratulations. Wow. I was supposed to be backstage to present an award. We have heard this one. And I wasn't ready to be emotional. Oh. This is Sam Sadiq's for Joyland. Oh. This is not mine. This is not mine. Wow. And I want Sam Sadiq to be here with me. Joyland that got us the first Cannes Film Award in the history of Pakistan. Yay. Joyland, that was the first Pakistani film to be ever shortlisted at the Academy Awards. Joyland put us on the map, literally. And Sam's been a part of my journey. And give it up for Sam Sadiq, guys. Be it Kamli, be it Joyland. I mean, I don't know. I think I've stopped segregating Kamli and Joyland. Wow. Thank you. I'm very happy for Kamli. I don't think we're the more deserving people. I think he is because he is my teacher and my brother, and I'm so happy for him. But thank you so much for being so gracious. Thank you so much. Congratulations, Samar. Thank you so much. And now we are about to honor the song jise sabse behtar lip sync kiya gaya. Ji, lyrics, melody or feel, is gaane ki har cheez perfect thi. The category is best film playback song of the year. Viewer's choice. To present this award, please welcome Hala from Mere Hamsafar, the most adorable girl, Hania Amir, and my favorite, Manto Ji. Samar Kusat. Finally, what are you going to give? Sarmat and Yumna ko stage pe rakhna chahiye. Kapde bhi ek jaise hi pehen ke aaye hain aaj. Assalamu alaikum everyone. Wa alaikum assalam. Yaar, thank you so much to our hosts jo backstage bhi baithe. Thank you so much. Aap puri raat aapne hum entertain kiya hai. Thank you very much. Thank you so much. We've been having a great time. Thank you. Thank you, Hania. God bless That's you. That's so sweet of you. Ab hum chal rahe hain nominees ki taraf. Let's have a look at the nominees. Film playback song of the year. Viewer's choice. And the nominees are Ehsaan Hai Tumhara from the film Titch Button, Lutare from the film Qaid-e-Azam Zindabad, Mahia Ve Mahia from the film London Nahi Jaunga, Mainu Tu from the film Kamli, Peela Rang from the film Parde Mein Rehne Do. Film playback song of the year, viewer's choice goes to Peela Rang Parde Mein Rehne Do. It goes to you, Anya. Thank you so much. Thank you so much, everyone. I'm super humbled. Bada special moment hai mere liye. This is the first time I'm attending Lux Style Awards. So, ye all special ho gaya hai. And I think a big thank you to my lovely parents for their support generally in life and for trusting two new people for music for a film, jo bahut badi cheez hoti hai. Again, a very, very special moment, and I will cherish this for a very long time. Thank you. अब थोड़ी सी थोड़ा सा टाइम मैं भी लूंगा फातिमा इजाजत है हम सुनेंगे सर कुछ रोना भी आ रहा है क्या मेरी जिंदगी की पहली मूवी पहला गाना नॉमिनेशंस में आया और मुझे मिल भी गया एज अ प्लेबैक सिंगर तो इससे बड़ी मेरे लिए रिकॉग्निशन के लिए और कोई जरूरत नहीं होगी थैंक यू वजाद भाई थैंक यू शाजियाबाजी फॉर हैविंग फेथ इन मी लव यू आपके इस बढ़ावे की वजह से आज ये पॉसिबल हुआ है क्या तो थैंक यू लक्स आई लव यू थैंक यू लक्स थैंक यू इट्स टाइम वी क्राउन द बेस्ट फिल्म ऑफ द ईयर व्यूअर्स चॉइस लेट्स हैव अ लुक एट द नॉमिनीज फिल्म ऑफ द ईयर व्यूअर्स चॉइस एंड द नॉमिनीज आर जॉयलैंड कमली लंदन नहीं जाऊंगा Qaid-e-Azam Zindabad, Pitch Button. Ji Hania. Film of the year, viewer's choice goes to Ajay Fahad.
वो कायदे आजम जिंदाबाद साड़ी वसूल हो गई गुरु जी Congratulations. Nabeel, Fiza. Thank you so much, everyone. Assalamu alaikum. This is certainly extremely special because the competition is extremely respectful. I have loved Kamli. I have really, really enjoyed watching Joylin and being around these films and yet being recognized. I think it's an honor. Nabeel, this is specially for you. They didn't have a director's award, but a best film cannot be without a director. My mother, my brother, and the most supporting two beings in my life are my two daughters, Mariam and Amal, who are always back home in my support when I'm on set. It's incredible being a mother. Thank you so much. Thank you. Wow. Nabeel, thoda sa Urdu mein. पूरी टीम का बहुत बहुत शुक्रिया अदा करना चाहूँगा मेरे एडीज मेरे डीओपी राणा कामरान मेरे आर्ट टीम मेरे कोरियोग्राफर सेट टीम सब लोग और स्पेशली माय सुपरस्टार फहद मुस्तफा एंड माहिरा खान बिकॉज यू नो ये फिल्म इनके बगैर इम्पॉसिबल थी और अल्लाह करे कि हम मजीद फिल्में बनाते रहें अगले साल भी और इसी तरह अवार्ड्स जीतते रहें थैंक यू सो मच थैंक यू हानिया जी तो हमारे आखिरी दो अवार्ड्स रुक जाइए क्या हुआ भट्ट साहब ऑल गुड भट्ट साहब यार आप लोग बड़ी देर से होस्टिंग कर रहे हैं और मेरा ख्याल है कि आप दोनों को रिलैक्स करना चाहिए वी विल टेक इट फ्रॉम हियर ना इट्स ओके वी विल टेक इट फ्रॉम हियर हमारे चेक अभी मिले नहीं हैं हमें यार मुझे मिल गए अच्छा मैंने स्पीच भी तैयार नहीं की प्लीज मुझे अवार्ड ना देना इट्स ओके प्लीज आइए ना प्लीज आगे आगे ओके मैं आखिरी दो हम कर देंगे और दिनों ज्यादा बारी आती है वो सेगमेंट के लिए जिसके लिए आप बड़ा बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं उमेर राना भी इंतजार करते करते उनके बाल चिटे हो गए हैं आर यू रेडी सो लेट्स गिव इट अप फॉर लीडिंग लेडीज हु टर्न इमोशंस इनटू आर्ट एंड स्क्रिप्ट इनटू सिम्फनीज लेडीज एंड जेंटलमैन बात हम कर रहे हैं द बेस्ट फिल्म एक्टर फीमेल व्यूअर चॉइस अवार्ड्स टू प्रेजेंट दिस अवार्ड वी प्लीज लाइक टू वेलकम द वेरी वर्सेटाइल आसिफ अजमीर एंड द क्वीन ऑफ हार्ट्स रीमा खान Assalamualaikum everyone. Assalamualaikum once again. Well done everybody who survived till now. You all look great. Ji, what is the category? Best female actor. Ji, female actor of kiska? The year. Let's see the nomination first. Best film actor of the year, female, viewers' choice, and the nominees are Alina Khan for Joyland. Hania Amir for Parde Mein Rehne Do, Kobra Khan for London Nahi Jaunga, Mahira Khan for Qaid-e-Azam Zindabad, Saba Qamar for Kamli. Sir, kya kahenge aap? I wonder. Any guesses? Tough it is. Let's hear it. Best film actor female of the year. My favorite, one and only, Saba Qamar. Oh. Woo! Thank you, Asishi. Thank you. Oh my God. I seriously didn't prepare my speech क्योंकि script इतना था performance के लिए बहुत था तैयार करने के लिए especially जब इन्होंने कहा कि film category आपने host करनी है तो फिर मैंने कहा make sure ये मुझे नहीं जाने वाला Well, finally, it's here. Thank you, Lux, for this award. Thank you, Manto ji, for believing in me. I love you, Hum, for this respect. Thank you.
अगला लास्ट जो अवार्ड है उसको हम पेश करने जा रहे हैं और वो अवार्ड है, अब हम जिन एक्ट्रेस की बात करने जा रहे हैं बट साहब, दे आर हॉट रोप्स। खातिन हजरात, बारी आती है बेस्ट फिल्म एक्टर मेल व्यूअर चॉइस। बेस्ट फिल्म एक्टर ऑफ द ईयर मेल व्यूअर्स चॉइस एंड द नॉमिनीज आर फहद मुस्तफा फॉर कायदे आजम जिंदाबाद, फरहान सईद फॉर टिच बटन, फिरोज खान फॉर टिच बटन, हुमायूं सईद फॉर लंदन नहीं जाऊंगा, इमरान अशरफ फॉर दम मस्तम। टफ इट इज। बेस्ट फिल्म एक्टर ऑफ द ईयर व्यूज चॉइस, फिरोज खान टिच बटन। Viewer's choice, congratulations Firoz and congratulations to me and everyone. Pahuncha dunga aap tak ye award. Thank you. Sir, thank you very much. Thank you, Ji. Thank you. I would like to request all our hosts, Sabaji and Fahad, to kindly come back on stage. देखिए इसके बाद तो artificial intelligence ही टेक ओवर कर लेगी। ये बात तो तय है। पाकिस्तान की म्यूजिक, फैशन, टीवी और फिल्म इंडस्ट्री आर ट्रूली मेकिंग एवरी पाकिस्तानी प्राउड और हम दुआगो हैं कि आप सब लोग और ज्यादा कामयाबियां हासिल करें। वी'd लाइक टू थैंक आवर पार्टनर्स, सपोर्टर्स, बीआर मेकअप एंड दिस लवली ऑडियंस फॉर मेकिंग दिस एंटायर थिंग सो स्मूथ। ये खूबसूरत शाम फिर आएगी लेकिन इस पूरे अरसे में हमारी एक जिम्मेदारी बनती है एंड दैट इज टू मेक सस्टेनेबल चॉइसेस। अब प्लैनेट फर्स्ट का ही जमाना है, सो लेट्स प्लेज टू कंट्रीब्यूट आवर पार्ट इन सेविंग द प्लैनेट। द बिगेस्ट सेलिब्रेशन ऑफ ब्यूटी एंड स्टाइल, वी विल सी यू नेक्स्ट ईयर। टिल देन, पाकिस्तान जिंदाबाद। अस्सलाम वालेकुम, दिस इज रीमा खान एंड आई एम सो हैप्पी दैट टुडे आई हैव गॉट द लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड। सुपर एक्साइटेड। अस्सलाम वालेकुम, दिस इज यमुना जैदी एंड टुडे इज द बिगेस्ट नाइट, another biggest night after Pyar Ke Sadke. Thank you so much all the viewers and the fans who have voted for me another award, best actress viewer choice. Thank you Lux, thank you Hum Television, Shahid Shafat, and thank you for making Bakhtawar this big. Mera naam Kaifi Khaleel hai aur Song of the Year award mein mujhe award mila hai aur ye award mere sare fans ke liye hai, meri family ke liye, mere doston ke liye, मेरे सारे फैंस के लिए। थैंक यू। हेलो, अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, दिस इज मी दाना नीर मुबीन एंड आई वाज नॉमिनेटेड इन द कैटेगरी ऑफ बेस्ट इमर्जिंग टैलेंट टीवी क्रिटिक्स चॉइस एंड अल्हम्दुलिल्लाह बाय द ग्रेस ऑफ अल्लाह मियां आई हैव वन। आई फील इनक्रेडिबल, आई वाजंट एक्सपेक्टिंग इट एट ऑल बट। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम मरीना खान है और आज मुझे लक्स स्टाइल अवार्ड्स में चेंज मेकर अवार्ड मिला है। एक मोमेंट था जो मुझे लग रहा था कि मैं शायद रोऊं बिकॉज उन्होंने इतनी अच्छी अच्छी बातें की और मैंने सोचा क्या ये मैं हूँ। सो थैंक यू सो मच, मुझे बहुत अच्छा लग रहा है, इट्स अ लवली फीलिंग, द शो इज़ वंडरफुल। हम टीवी को मैं कंग्रेचुलेट करना चाहती हूँ फॉर डूइंग सच अ वंडरफुल शो। अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम है अरसलान नसीर और मैं जो कैटेगरी जीता हूँ वो है बेस्ट एक्टर व्यूअर्स चॉइस। इसके ऊपर मैं थैंक्स करना चाहूँगा अपने सब फैंस का, इनफैक्ट मैं उनको अपनी फैमिली कहता हूँ जिन्होंने वोट किया मेरे लिए। थैंक यू सो मच, आप लोग इसी तरह सपोर्ट करते रहे हैं, मुझे आगे से आगे लेकर जाएं। थैंक्स। हाय, दिस इज महाकाय रानी एंड आई हैव द अवार्ड फॉर मॉडल ऑफ द ईयर 2023। आई फील अमेजिंग, आई थिंक दिस इज द बेस्ट थिंग दैट्स हैपेंड टू मी इन दिस ईयर। और वी जस्ट वन द अवार्ड फॉर बेस्ट फिल्म प्लेबैक सॉन्ग ऑफ द ईयर पीला रंग, वी आर वेरी हैप्पी एंड आई थिंक बहुत एक्साइटेड है दोनों। And I think many more to come, inshallah. Or thank you to Lux, thank you to Hum TV, thank you to the viewers. And inshallah, inshallah, we will see you guys soon. Hi, so this is Abir Sathan. I got the award for the rising talent of the year. I'm super, super happy. It's overwhelming for the artist to get recognized for that person's work. I am so happy for this recognition. बहुत ज़्यादा खुश हूँ और like I can't even express in words. Thank you.